هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال تعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. محترم دوست اور بزرگو, اللہ جل جلالہ وامن والوں کا بے انتہا فضل ہے, اللہ ہی کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں دین کی اس مبارک محنت میں لگنے کی جڑنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. یہ توفیق بلا استحقاق عطا فرمائی کہ ہم اس کے مستحق نہیں تھے, نہ ہم میں کوئی ایسی عورت ہیں, صلاحیت ہیں کہ اتنا بڑا کام کر سکے. پھر اللہ ہی نے فضل فرمایا اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی. ہمارے ذمے ہیں کہ ہم اس پر اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کام کو اچھی طرح سے سیکھیں سمجھیں. یہ ہمارے ذمے ہیں تاکہ اچھی طرح کر سکیں اور کام سے ہم خود سب سے پہلے فائدہ اٹھا سکیں. سنا بھائی اس کو چھوڑ دو, پڑھ دے ادھر آتا ہوں. تشریف رکھے بھائی. حلقوں کے ساتھ بیٹھنا اس وقت ضروری نہیں ہے, جو جہاں جگہ ملا بیٹھ جاؤ. ظہر کے بعد جو مجلس ہوتے ہیں وہاں حلقوں کے ساتھ بٹھاتے. اس وقت اس کو جہاں جگہ ملے بیٹھ جاؤ. بس یہ ہے کہ سب طرف سے پور کرتے جاؤ تاکہ ادھر ایک طرف فیڈ نہ ہو جائے ایک طرف خالی نہ. تو ایسی کمپنی کام کی ہے, بولو نا بھائی. کمپنی کا تو بہت پروفٹ ہوا, لیکن پورے جتنے کام کرنے والے ہیں کمپنی کے ان میں سے کسی ورکر کو پگار نہیں مل رہا. تو اصل نفع تو ہر ورکر کو پگار ملنا چاہیے پورا, وہ یہ کمپنی کام کی. بیس مین سے لے کر چوکیدار سے لے کر مینیجر تک سب کو تنخواہ مل رہی ہے, سب کے گھر چل رہے ہیں, سب ترقی کر رہے ہیں, تو یہ کمپنی ترقی ہے. ایسے ہمارے اس کام کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ ہم کو فائدہ کام کرنے والوں کو, اور پھر اس کام کے ذریعے سے اوروں کو بھی فائدہ ہو. اور ہمارا ذاتی فائدہ کیا ہے کہ ہمیں ہدایت ملے. جو مقصود اور بنیاد ہے اس کام سے ہدایت. اور کیسی ہدایت ملے؟ جو ہدایت اللہ تعالیٰ نے مانگنے کو کہا ہے ویسی ہدایت. روزانہ ہم سورہ فاتحہ میں ہدایت طلب کرتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, ان پر انعام ہوا ایسی ہدایت. اور وہ کون لوگ ہیں؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, اوپر لیول کی فرسٹ کیٹیگری ہے, اوپر لیول کے لوگوں کی جو ہدایت تھی ایسی ہدایت. زندگی بدل جا رہی, سوچ فکر بدل جا رہا, جسم سے نکلنے والا عمل بدل جا رہا,
और हिदायत याफ्ता लोगों जैसे काम जिंदगी में आ जाए। ये पहला मकसद इस काम का है, अपनी जाती तरबियत और इसलाह। काम करते करते हमारी तरबियत हो रही है। ये जो हमारे आमाल है, मकाम आमाल, वो इसीलिए है कि हमारे अंदर जमाव पैदा हो, इस्तेकामत आवे, आमाल की पाबंदी आवे, आमाल और इबादत का ज़ौक पैदा हो, अखलाक में दुरुस्तगी आवे, अल्लाह के लिए करने का जज्बा पैदा हो। जिन चीज़ों की दावत है वही चीज़ें अंदर भी लानी है, और दिन ब दिन जान माल लगाने का जज्बा बढ़े, अंदर ही अंदर जज्बा बढ़ता जा रहा हो जान और माल राह खुदा में लगाने का। ये सिफतें हमारे अंदर पैदा हो रही हो, और फिर जब मेहनत सही रुख की होगी तो ये सिफतें औरों में भी पैदा होगी, ये उसकी तासीर है। बस शर्त यह है कि काम सही हो और पूरा हो, काम सही हो और पूरा हो। दुनिया के काम भी मुफीद उसी वक्त सही भी हो, पूरे भी हो, तो नफा जाहिर होता है। सही नहीं है तो फिर उसका नफा जाहिर नहीं होता, बल्कि बहुत सी मरतबा वो काटे और फसारे का जरिया बन जाता है। तो सही नहीं हुआ तो लॉस में है, या कभी टोटल लॉस है, कभी आधा लॉस है, सही नहीं था, कुछ भी नहीं निकला, कभी कुछ निकल आया, बाकी नफा तो नहीं है। ऐसे ही काम करते करते ये सिफतें पैदा होना मतलूब है, और उसकी अलामतें होती है पैदा होने। खाना पक रहा है तो उसकी अलामत है, पक रहा है उसकी भी अलामत है, जल रहा है तो उसकी भी अलामत होती है, उसकी बूझ से पता चलता है कि पक रहा है और अच्छा पक रहा है। खुशबू आती है दूर से, घर में दाखिल होते हैं तो दूर से खुशबू आती है, काट क्या पक रहा है अंदर। और कभी अल्लाह ना करे दूध जल रहा है तो वहां गैस पर दूध जलता है तो उसकी भी बू आती है, पता चलता है पक रहा है कि जल रहा है। ऐसे काम के रास्ते से हमको फायदा हो रहा है उसकी भी अलामतें जाहिर होती है। आदमी में तवाज़ु पैदा हो रही है, आजिज़ी पैदा हो रही है, इंतिसारी आ रही है, इबादत का ज़ौक आ रहा है, अल्लाह का डर पैदा हो रहा है, आखिरत की फिक्र बढ़ रही है कि पक रहा है, क्या हो रहा है। और अगर उसका अक्स हो रहा है कि दुनिया की रग़बत बढ़ रही है, दुनिया की हवस बढ़ रही है, और तवाज़ु के मुकाबले में बड़ाई पैदा हो रही है, इंकिसारी और आजिज़ी के मुकाबले में किबर आ रहा है, बुलाएंगे हल्का नंबर 20 पे आ जाओ, हल्का नंबर 20 है, हल्का 20 वाले आइए। बस वही मुतवज्जे रही हूँ, आपकी मस्जिद में मशवरा कब होता है, कितने साथी बैठते हैं, क्या सोचते हैं मशवरे में? हमारी मस्जिद में फजर की नमाज के बाद तालीम होती है, उसके बाद मशवरा होता है। मशवरे में करीब 25-1 साथी बैठते हैं। हमने जो 20-25 साथी रेगुलर बैठते हैं उनके हिस्से बनाए हैं बस्ती के अंदर, और वो बस्ती में हिस्से वाइज मुलाकात करते हैं। और ये 20-25 आदमी जो आपके बैठते हैं, कब से इतने साथी है 20-25 आदमी? ये करीब एक साल से। एक साल से इतने? इस साल भर में कुछ इजाफा नहीं हुआ? नहीं। 4 महीने वाले कितने आपके? हमारे 4 महीने वाले 28 साथी। और चिल्ले वाले? चिल्ले वाले 95 साथी। 95 साथी। आपका मशवरा कितनी देर चलता है? हमारा मशवरा 5 से 6 मिनट होता है। जमाते कितनी आपकी? 3 दिन की जमाते। नहीं, आपकी जो रोजाना के आपने बनाए हिस्से? तीन जमाते। तो मशवरे में क्या करते हैं? मशवरे के अंदर
अगले दिन जो मुलाकातें होती हैं उसकी कारगुजारी देते हैं, अगर किसी के यहाँ कोई बीमार है तो उसकी बीमार पुष्टि तय करते हैं, वो जोड़ी वाले तय कर लेते हैं, और बाकी गर्ज है उसकी तरतीब बना लेते हैं, गर्ज है मुलाकात उसकी तरतीब बना लेते हैं। ये जो काम है वो 5-6 मिनट में पूरा हो जाता है सारा? अक्सर हो जाता है 5-6 मिनट में। लेकिन जब मशवरा का और इसका मशवरा होता है तो जब मशवरा लंबा होता है थोड़ा, सिर्फ मशवरा को ही लंबा होता है। नहीं, मशवरा है, दस का दिन है और मंगल का मशवरा है, उससे उस दिन थोड़ा लंबा हो जाता है मशवरा। कहाँ तक जाता है वो लंबा होते होता है? 10 मिनट के करीब हो जाता है, 12 मिनट जैसा हो जाता है, 10-12 मिनट में हो जाता है। और मुलाकात की 3 जमातें? जी, मुलाकात की 3 जमातें हैं। हमारे बस्ती के अंदर करीब 400 मकान के करीब हैं, पूरे मकान नहीं हो पाते मौलाना, लेकिन उसके अंदर से बालिग मर्द कितने? बालिग मर्द करीब 650 से 700 है। 400 मकान जी। आपने कभी फहरिस्त बनाई है उनकी? फहरिस्त बनाई है, 70-80% फहरिस्त है हमारे पास, बाकी का काबू में नहीं आता, जो बारूद होते उसकी वजह से। बारूद कितने दिनों में चले जाते हैं? रोजाना घर बदल देते हो? नहीं, ये 6-8-10 महीने के अंदर बदल लेते हैं। 6-8 महीने तो रहते हैं। कोई आदमी नया आता है तो इस आज नहीं तो कल हाथ लग गया, परसों हाथ लग गया, अगर मोहल्ले की जमात वहाँ फहाल है तो पता चल ही जाता है अमूमन। अगर सबसे ज़्यादा मालूम मस्जिदार जमात के पास होती है मोहल्ले की, कौन कहाँ रहता है, किसका बेटा कहाँ रहता है, किसका दामाद कहाँ रहता है, अगर वो फहाल है तो फाड़ूवाद से कभी पता चल जाता है। और हर जगह ये होता है शहरों में तो फाड़ूवाद आते हैं, कुछ मकान ऐसे होते हैं, बल्कि कुछ मकान ही ऐसे होते हैं आजकल, कुछ बिल्डिंग ऐसी बनी रहती हैं कि भैया फाड़ूवाद के लिए। अब वहाँ अमद और अक्सर पता चलता है, बल्कि वो जाने वाले होते हैं तब से पता चल जाने वाले आप और नए कोई आएंगे वो पता नहीं होता कौन आएगा, लेकिन आने के बाद 1 दिन में 2 दिन में हफ्ते में पता चल जाता है। तो ये तय करो ना, आइंदा पूरी फहरिस्त मुकम्मल रखेंगे इंशाल्लाह। फहरिस्त मुकम्मल होगी तो मुलाकातें सबकी होगी। फिर मुलाकातें कितने दिन में हो जाती है सबकी? 100% मुलाकातें नहीं हो पाती, लेकिन 70-80% मुलाकातें हो जाती है। ये करीब 20-25 दिन के अंदर होती है 70-80% मुलाकातें। 20-25 दिन में हो जाती है? फिर 3 दिन की कितनी जमातें जाती है? 3 दिन की हमारे गुज़िश्ता साल 2 जमातें जाती थी, ये साल अलहमदा 3 जमातें जाती है, और अभी पिछले 4 महीने से 4 जमातें जाती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, तरक्की पर 2 से 3, 3 से 4 पर गए, अल्लाह मुबारक फरमाए, कबूल फरमाए। अच्छा, आपकी मस्जिद में जमात लेकर जाने वाले कितने हैं? करीब 10 से 12 साथी। 10 से 12? आपने कभी 12 जोड़ियाँ बनाई 3 दिन की? 12 जोड़ी नहीं बनाए, लेकिन 3-3, 4-4 साथी की एक एक जोड़ी बनाए, उसकी वजह से अभी 4 जमातों तक पहुँचे। नहीं, आप जोड़ियाँ तो 3-3, 4-4 की बनाए, लेकिन आपके पास 12 जिम्मेदार हैं। और 4 महीने वाले कितने साथी हैं? 4 महीने वाले 28 साथी। 28 है। और चिल्ले वाले कितने हैं? 95 से 98। 95 से 98 हैं, तो तकरीबन 125 साथी हैं आपके पास। तो ये पिछले 125 का जो सरमाया है आपका, उस 125 के सरमाए में आपके पास 12 आदमी जमात लेकर जाने वाले, तो वो 12 में से एक एक आदमी और 125 में से 2-2, 3-3, 4-4 जितने मिल जा रहे इतने, तो आपकी 12 जोड़ियाँ बन जाएगी। फिर ये 12 जोड़ियाँ अपनी मेहनत शुरू करेगी और उनके हफ्ते तय कर लें। तो आपके यहाँ हर हफ्ते में 3 जमातों की तकलीफ बनेगी, या कोई कह रहा है हम चौथे में ज़्यादा जाएंगे, 4 जमातें बना लें इंशाल्लाह। माशाल्लाह। तो कोई बीमार होता है तो उनकी आप मदद भी करते हैं? और कोई साथी जमात में गए हो आपके मोहल्ले के, उनके घरों की मुलाकात भी करते हैं, किसी के यहाँ शादी वगैरह होती है तो उनके यहाँ मुलाकात के लिए भी जाते हैं, शादी भी हो तो उनको मुबारकबाद देते हैं, मुबारकबाद देते हैं, कभी कोई काम होता है तो हाथ पर आ देते हैं, तो कभी किसी के यहाँ मैयत हो गया तो वहाँ उनको सामान ला के मुहैया कर देते हैं। माशाल्लाह, भाई वाह भाई वाह। ये कौन सा इलाका है आपका? हमारा रांदेर। रांदेर के? माशाल्लाह। आपकी मस्जिद और जमात का जो मशवरा होता है उसका फैसल जो होता है कितने दिन में बदलते हो?
हर मंगल के दिन हम बदलते हैं, कभी कोई लगता है तो फिर उसको दो हफ्ते भी चलाते हैं। अच्छा चलता है तो उसको चला जाओ। नहीं ऐसा नहीं, जो जिम्मेदारी और तकाजे पूरे समझता है और लेके चल सकता है, इसे फैसल को हम दो हफ्ते भी कर देते हैं। अभी उनको दो हफ्ते अपना एक्सटेंशन दे देते हैं, पहले से पढ़ा देंगे, फिर अगर होता तो बदलते। यानी हर हफ्ते बदलना तय ही नहीं है, कभी 15 दिन में भी बदलते हैं, ऐसा करते हैं जी, और कभी उससे ज्यादा भी कर देते हैं जी। माशाल्लाह होता है 3 दिन का तो कभी फिर बदलते हैं। जी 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 माशाल्लाह, अच्छी बात है। तशरीफ रखें भाई, अक्सर चीज़ें तो वाजह हैं, अक्सर चीज़ें वाजह ही हैं कि मशवरा हो रहा है माशाल्लाह। बस इतना है कि एक ज़माने में मशवरा बहुत लंबा होता था, इतराक हो जाती थी, इतराक के बाद तक चलता रहता था, गैर ज़रूरी उमूर के मुज़ाकरे होते थे, बातें होती थी। तो करीब 12-14 साल पहले फिर मुज़ाकरे में बात आई कि भाई इसको कुछ करना चाहिए, फिर उसका मुज़ाकरा कि भाई लंबा मशवरा ना करें, ताकि सबको शरीक होना आसान हो। तजर्बाज उमूमन होते हैं, मदरसे के मदरसिन भी होते हैं, स्कूल के टीचर्स भी होते हैं, वादे जल्दी जाने वाले, लंबा होगा तो उनके लिए हमेशा का उज़्र हो जाएगा, कभी वो शरीक ही नहीं हो पाएंगे। तो अब मुख्तसर करने का ये मतलब नहीं कि 5 मिनट में पूरा हो जाए। 3 जमातें हैं, 4 जमातें हैं, कहीं 5 जमातें हैं, कहीं 7 जमातें होती हैं, तो उनकी कारगुजारी है। अगर हमने उसके वक्त की ऐसी तयन कर ली तो फिर वो रूटीन हो जाएगा, काम पूरा हुआ ना हुआ बस वक्त पूरा हो गया भाई, तो मशवरा पूरा करो। हालांकि मशवरे ही हमारी असास हैं, उसी पर पूरे काम, पूरा काम उसी पर चलता है। इस मस्जिद का मशवरा मजबूत है, उस मस्जिद का काम मजबूत होता है, और जिस हलके का मशवरा मजबूत होता है उस हलके का काम भी जो है धीरे धीरे तरक्की करता है। जिस ज़िले का मशवरा मजबूत होता है उस ज़िले में भी वही रफ्तार से काम आगे बढ़ता है। तो इसलिए उसको रूटीन न बना दो बल्कि अच्छी तरह कारगुजारी आ गई, जमातों की कारगुजारी, जो जमातें बनाई हैं अफराद की नहीं। उसकी मरतबा देखते हैं मशवरे में कि भाई वो एक साथी जो पहले बैठा है वो सुनाता है कि मैं दुकान पर से आ रहा था, 2 आदमियों को नमाज की दावत दी थी मैंने, दूसरा साथी कहता है मैं इंफिरादी दावत दी, तीसरा कहता था गश्त में आते हुए एक आदमी को लेकर आया था। ये अफराद की कारगुजारी आ रही, अब वो कौन है, कहाँ से लाया था, किसको मिला था, कुछ पता नहीं। जो हमने निज़ाम मशरे से तरतीब दिया है कि भाई मस्जिद की जमात के जो साथी हैं उनकी छोटी छोटी जमातें बना लें, उन छोटी जमातों को मोहल्ले तकसीम कर दें और उनको इस बात का पाबंद करें कि वो अपने मोहल्ले में मुलाकात करें, ताकि तरतीब के साथ हर घर पर पानी पहुंचे, हर घर पर। वरना होता ये है कि मस्जिद के अतराफ में एक मजमा होता है, पान की दुकान पर, चाय की होटल पर, मस्जिद की बैठक पर, मस्जिद के दरवाजे पर, वो उस मोहल्ले के 2-3% लोग होते हैं, तो जो भी बाहर निकलता है उन्हीं से मिलता है। जमात नंबर 1 निकली तो पान के गल्ले पर सीधे इधर वाले गए, जमात नंबर 2 गए तो चाय की लारी इधर वहां करी, जमात नंबर 3 है मस्जिद की बैठक पर बैठे उनको मिले, और मस्जिद थोड़ा दायरा होगा तो मोहल्ले के चंद कॉर्नर पर कुछ बैठकें होती है। तो हमारा काम सुकड़ते सुकड़ते 5-10% लोगों पर रह गया था। अब सब जगह पानी पहुंचाने का क्या रास्ता है कि भाई इस तरह तकसीम कर दे, इनके जिम्मे ये 50 मकान, ये 50 मकान, ये 50। अब वो 50 मकान का आदमी इस कॉर्नर पर है तो उसको वही मिलना, क्यों रह रही एक आदमी यहाँ मिलता है, वही 50 मकान का एक आदमी फला लारी पर होता है तो उसको वहां मिलना, और इधर के 50 मकान वाला यहाँ वाली लारी पर बैठता है तो उसको वहां मिल लेंगे वो। लेकिन 100% लोगों तक पहुंचना होगा हमारा, तो इसलिए कारगुजारी में वही हम पूछेंगे जो काम दिया है उनको, और जब काम जमात को दिया था, किसी फर्द को नहीं दिया था, 3 की 4 की जमात बन गई भाई, जमात नंबर 1 वो सुना पे, हमारी जमात पे 5 साथी हम लोग हैं, कल 3 मुलाकात पे हम गए थे सुबह, और फला साहब से मुलाकात हुई, फला साहब से मुलाकात हुई, ये हमारी 3-4 मुलाकातें हुई, उसमें से एक आदमी ने 4 महीने की नीयत की, एक ने 3 दिन की, तो यहाँ काफ़ी तैयार रहेगी उसको लिखने के लिए, मजमुई कारगुजारी भी लिखें। वरना हम बहुत सारा काम करके भूल जाते हैं, अपनी इनफिरादी अमाल करके भूल जाने का, कितनी तस्बीहें पढ़ी हैं, कितनी तिलावत की है, कितने सदका दिया है, लेकिन इज्तिमाई जो काम करके लाए वो तो नोट करना है।
आदमी 4 महीने की नियत की है नवंबर से, अभी से निकल गया, और एक आदमी ने 3 दिन की नियत की अगले हफ्ते से, एक आदमी ने गश में जोड़ने की नियत की, तो अपनी जाती डायरी में नोट कर लो उसको, ताकि 3 दिन के बाद गश्त आएगा तो साथ में को याद दिलाएंगे, क्योंकि नया आदमी है नियत करके भूल भी जा सकता है, याद दिला देंगे तो आ जाएगा उसको। तो इस तरह तरतीब से हमारा काम हो तो उससे सब जगह पानी पहुंचेगा, हर घर तक पहुंचना होगा। और ये काबू में, साथी कहते हैं जमातें तो बनी है लेकिन काबू में नहीं आती, अक्सर यही बात आती है, जमात बनी है लेकिन काबू में नहीं आती, तो काबू में वो आएगी मशवरे से। अगर मशवरा मजबूत होगा तो आपने आज पूछा भाई जमात नंबर 1, तो कोई नहीं बोल रहा है, अरे भाई जमात नंबर 1 कोई साथी है उसका, बोले हाँ है एक साथी है आपकी, कोई नहीं कल हमारी जमात नहीं बनी, भाई जमात नंबर 2, जमात नंबर 3, जमात नंबर, मजबूरी कारगुजार। अब उसके बाद अगर जरूरत है तो थोड़ी तरगीब दे दे, भाई देखो माशाल्लाह अल्लाह ने हमको तौफीक दी, थोड़ी कुर्बानी देंगे, मेहनत करेंगे, अल्लाह हमें भी हिदायत दे दा, औरों तक हिदायत का जरिया बनाएगा, आप लोग थोड़ी फिक्र कर लो, बाकी उम्र अपने चला ले, उसके बाद भाई जमात नंबर 1 के कितने साथी को, 1, 2, 3, आप तीनों आदमी जरा एक तरफ बैठ जाओ और अपना निज़ाम बना लो, देखो कल थोड़ी गफलत हो गई है, आज अपना निज़ाम सोच लो, जमात नंबर 2 कितने आदमी, 4, आपकी जमात में कितने हैं, अब वो सर पुजा लेंगे, 1, 2, आप भी हमारी जमात हैं और आप भी हैं, तो वो तस्दीक कर लेंगे, 2 हो गए, लेकिन फिर भी 1-2 नाम उनको याद नहीं होंगे, तो वो कापी में लिख के बता दूंगा, भाई देखो आपका ये भी है सर, फिर उनको तो थोड़ा काबू में आएगा आज 5-10%। जमात नंबर 3 जरा आप लोग बैठ लो, जमात नंबर 4 भाई कितने साथी आपके, तो 3 है, नहीं 3 नहीं देखो 5 है, बराबर कौन कौन है, वो अभी यहाँ नहीं है घर पर होंगे, आप 3 जाकर उन 2 से मिल लो, लेकर आ जाओ, आज इतना किया आपने, दूसरे दिन कारगुजारी आएगी, तो वो सुनाएंगे जमात नंबर 1 भाई क्या हुआ, बोले हाँ कल सुबह हम लोग गए थे हमारे साथी से मिले थे, उन्होंने नियत किया कल से वक्त देंगे। जमात नंबर 2 भाई तुम्हारे हम गए थे मोहल्ले में मुलाकात हुई, ये हुआ। जमात नंबर 3 जमात, तो ये जो फैसल है वो जमातों से कारगुजारी तलब करो, और नहीं है तो वो जमात की तकमील की कोशिश करे रोजाना, तो ये काबू में आता जाएगा। क्या होगा, 1 दिन में 2 दिन में 5 दिन में 7 दिन में 10, पूरे 5 नहीं तो 2 आदमी तो काबू में आ ही जाएंगे, तो फिर महाना मशवरा जब आएगा वहां आप जाओगे ना, तो वहां आप कारगुजारी सुनाओगे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 4 जमातें हैं, चारों जमातें रोज मुलाकात करती हैं, और हमारे इस महीने में 100% मुलाकात हो। और अगर इस तरह रोजाना नहीं हुआ तो महाना मशवरे में आप ऐसा कहोगे कि हमारी 4 जमातें तो बनी लेकिन वो जमातें काबू में नहीं है, क्या कहेंगे बोलो ना, तो आप क्या कर लो कि ऐसा कभी नहीं कहेंगे काबू में नहीं, क्या कर दें इंशाल्लाह, बल्कि काबू में रहेंगे, काबू में रखेंगे, काबू में कौन नहीं है, हम ही नहीं है ना, वो जमात का तो कोई जिस्म नहीं है कि वो काबू में रहे ना रहे, वो तो हम ही है, तो उसको काबू में करने का तरीका यह है कि रोजाना कारगुजारी किस तरह है, बोलो ना भाई, जमातों से कारगुजारी, और जो कमी है उसकी रोजाना तकमील करते जाओ, तो फिर इंशाल्लाह किसी जमात में 5 आदमी है लेकिन 2 आदमी 3 आदमी तो रोजाना आपको मिल ही जाएंगे, ताकि उस मोहल्ले की मुलाकात काबू में रहे, और वो जब मुलाकातें रोजाना की होगी इंशाल्लाह, तो इसमें तासीर है कि जब रोजाना मेहनत होगी, घर घर तक पहुंचना होगा, एक एक आदमी से बात होगी, उनसे तश्कीलें होगी, उसी मोहल्ले से 3 दिन की जमात बनेगी, इधर इसी मोहल्ले से बनेगी, इधर यहाँ से इब्तिदा ये होगी कि भाई 5 आदमी वसूल होकर यहाँ से आए, यहाँ से 5 आदमी आए, यहाँ से 4 आदमी, यहाँ से 3 आदमी आए, 2 जमातें बन गई, 4 की 2 हो गए, लेकिन एक रुख पर पड़े हैं, तो धीरे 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 वो जमात मुकम्मल होना शुरू होगी वहां, लेकिन अगर इस तरतीब पर कारगुजारी नहीं हो रही है, कारगुजारी इस तरह नहीं, कोई अपनी सुना रहा है, कोई दुकान की सुना रहा है, कोई नमाज की सुना रहा है, कोई जिक्र की सुना रहा है, तो फिर वो चीज़ काबू में आएगी, तो आप हजरात तय कर लो इंशाल्लाह कारगुजारी इसी तरतीब से लेंगे, ठीक है इंशाल्लाह, किस तरतीब से लेंगे कारगुजारी, बोलो ना भाई, जमातों से, जमात नंबर 1, जमात नंबर 2, जमात नंबर 3, जमात नंबर 4, रोजाना की मेहनत की कारगुजारी आती है। अब उसी में वो याद रखते कारगुजारी भी सुनाएंगे कि हमारे मोहल्ले में कोई बीमार था, जमात बना के इंशाल्लाह कोई मुसीबत ज्यादा था, उसकी तबीयत की है, फला साथी जमात पर गए हुए थे, उनके घर हमने जाकर खबर पूछी है,
हमारे फला जगह पर कोई हमारे मोहल्ले में इंतकाल हो गया था तो हमने जनाजे में शिरकत की, फला बस्ती जो हमारे जिम्मे है वहाँ कोई बीमार था और फला हॉस्पिटल में ये सारी चीजें कारगुजारी में रोजाना आती रहे। और कोई एक जमात दो जमाते सही कारगुजारी पेश करेगी तो दूसरी जमाते उनसे सीखेगी और मुंतकिल होगा काम नए नए साथियों में भी, वो भी सीखेगी। इसलिए मशवरा को इत्मीनान से करें। कैसे करेंगे बोलो ना भाई? इत्मीनान से उसे कि गैर जरूरी उमूर न छेड़ उस और गैर जरूरी बातों में लंबा वक्त न खींचे, लेकिन जरूरत की जो बातें हैं उसको जरूर कर लें। कोई कमी है तो वक्तन फोक्तन थोड़ी तरगीब दें। अपने साथियों के अयूब का तज़किरा न करें। क्या करें भाई, रोजाना कहते हैं फिर भी कोई आता नहीं है, आप लोग सुनते ही नहीं है, आप लोग मानते नहीं है, देखो फिर कल कहाँ था फिर भी कोई गश्त में नहीं आया, देखो दूसरे गश्त में कोई पहुंचा नहीं था, ये तो हमारा मौजू ही नहीं है। रग़बत दिलाने वाली बात करेंगे। क्या बात करेंगे? रग़बत दिला तरगीबी बात फ़ज़ाइल बताएंगे। गश्त हैं तो गश्त की फजीलत बता, गश्त करने पर क्या मिलेगा। जमात की नुसरत करवानी है साथियों से तो जमात की नुसरत के फायदे बताएंगे। जमात की नुसरत करेंगे, हमारी मस्जिद में आकर जमात दीन सीखेगी समझेगी, वो लोग अमल करेंगे, दुनिया में जाकर काम करेंगे, हमारा हिस्सा उसमें हो जाएगा। हमारे तो दो घंटे लगेंगे लेकिन तो दो घंटे में इंशाल्लाह बड़ा काम हो जाएगा। उसके लिए बताओ भाई कौन तैयार, नुसरत के लिए तैयार करें। फिर नुसरत की तरकीब बनाए भाई, देखो जमात अभी 7:30 तक आएगी यहाँ तो हमारे एक दोस्त आपके साथी इस्तेमाल कर लो और इस्तेमाल करके उनके मशवरे में शरीक हो जा। और देखो जमात को मशवरे में बैठ कर नकद जमात बनाने की तरकीब देंगे और उनको अपनी नुसरत के लिए उनको हम नुसरत करेंगे, इसके लिए उनको बताना है। इंशाल्लाह हमारी पूरी मस्जिद की जमात आपके साथ रहेगी और हम अभी से आपके साथ नकद जमात बनानी। फिर भाई नमाज की तालीम में कौन आएगा वो तय कर ले भाई, इब्राहिम भाई आप तालीम में शिरकत कर ले, दोपहर की तालीम की तरतीब बना ले। शाम को भाई जमात मस्जिद में होती है, असर मगरिब ईशा में साथियों को तरगीब दे, आज 2 दिन का जमात हमारे यहाँ रहेगी। हमारे घर कोई मेहमान आता है तो हम 2 दिन फारिग कर लेते हैं उनके लिए, रात 12 बजे तक उनके साथ होते हैं। अल्लाह के मेहमान आ रहे हैं, हमारे साथ ही थोड़ी कुर्बानी दे, अपने कामकाज कारोबार से इस तरह आवे कि फिर उनके साथ आधा घंटा बैठ जाए। भाई अब बताओ असर में कौन कौन रहेगा जी? कर लें अगर ऐसा है कोई मजबूरी ज्यादा है तो असर में 5 आदमी भाई, कम से कम आप 5 तो हैं, नए और मुसल्ले होंगे उनको भी साथ रखें असर में साथ में। भाई मगरिब में कौन कौन रहेगा? तो शाम की जो जमातें बनती हैं वो लोग मौजूद हैं, भाई हम शाम को मुलाकातें करते हैं तो आप लोग रहे साथ में और मगरिब बाद आप मुलाकातों में जाए तो जमात को भी साथ लेकर जाओ, उनको तरतीब दें, इसकी तरतीब इस तरह के कायम करें। ईशा के बाद जो है हमारे सारे साथी होंगे ईशा में, तो सारे साथी रहें और कुछ मुलाकातें मोहल्ले में करा लो। खसूसी मुलाकात कौन करवा देगा भाई जमात को? अब देखा कोई बादशाह एक आदमी बैठे हैं उनसे कोई, अगर आप देखो फला साहब हैं, फला साहब है, चौधरी साहब है, सरपंच साहब है, वकील साहब है, ये 4 मुलाकातें आप करा दो आज तो जमात आ रही है, माशाल्लाह उसमें ताजिर भी हैं, फला साहब भी हैं, फला भी हैं। इस तरह से काम का पूरा निज़ाम बनाने का नाम मशवरा है, पूरा निज़ाम बनाने का नाम। तो रोजाना हमारे काम की तरक्की हो, रोजाना काम हमारा तरक्की पर होगा, रोजाना रोजाना 2-4 आदमी नए तालीम में बैठेंगे, रोजाना 2-5 आदमी नमाजी पढ़ेंगे, रोजाना 1-2 आदमी इशराक पढ़ने वाले पढ़ेंगे, रोजाना तस्बीह पढ़ने वाले पढ़ेंगे, सब जगह उसका पानी पहुंचेगा। रोजाना किसी घर की मुलाकात से आपको एक बच्चा मिलेगा जो मकतब पे जाएगा, कोई हिफ्ज करवाने की नीयत करेगा, कोई आपकी मुलाकात और आपकी मेहनत से जिंदगी में सादगी लाने की नीयत करेगा, कोई मुलाकात से नीयत करेगा घर में तालीम करेंगे। तो रोजाना मोहल्ले के घरों में पानी पहुंचता रहेगा इस तरह से, लेकिन शर्त यह है कि हमारी मेहनत का निजाम सही हो और निजाम बनेगा मशवरे। अगर मशवरे में हम उकड़ू बैठे हुए हैं, उकड़ू बैठने का मतलब समझे है भाई, अदरज है बस, ये पूरा हो के उठ के चले तो फिर काम काबू में नहीं होगा। इसलिए तय करो कि मशवरा इत्मीनान से करेंगे। भाई करते होते कौन कौन क्या करता है? हम लोग इत्मीनान से बैठेंगे, फिर जो मजमा होगा वो भी इंशाल्लाह। अच्छा जब काम की बात होगी और सही काम होगा
तो किसी को मलल नहीं होगा, किसी को उकताहट नहीं आएगी। बल्कि लोग अपना कारोबार की तरतीब बदल लेंगे, यार बहुत अच्छा मशवरा होता है, मैं 10 मिनट दुकान पर लेट जाऊंगा, अपनी दुकान खोलने की। लोग अपने तकाजे दबा कर बैठेंगे, लेकिन अगर काम सही ना हुआ तो मलल पैदा होगा। कोई भी आदमी होगा जो वक्त की हिफाजत करने वाला है, उसको यहाँ की यार गैर जरूरी बातें छेड़ते रहते लोग, कोई काम की तो बात होती नहीं, आदमी को मलल पैदा होगा, तबीयत घबराएगी उससे। और सही होगा इंशाल्लाह तो लोगों का दिल खींचेंगे इस तरफ कि दूर दूर जो बैठने वाले हैं, दूर बाजे लोग मस्जिद में होते अपनी जगह बैठते हैं, अपने मामूलात पूरे करते हैं या ऐसे ही बैठते हैं, दूर से देख वो भी करीब आएंगे फिर जब सही काम होगा। काम सही होगा तो वो भी आकर बैठ जाएंगे, बल्कि वो ये तय करेंगे कि हम अपने मामूलात मशवरे के बाद पूरे कर लेंगे, लेकिन पहले यहाँ करीब कितना अच्छा मशवरा हो रहा है, मोहल्ले की फिक्र हो रही है, मुलाकातें हो रही है, बीमारों की इयादत हो रही है, मुसीबत ज़दा लोगों की ताज़ियत हो रही है, जनाजों में शिरकत हो रही है, तो लोगों के दिल खींचे खींचे आएंगे। जिस तरतीब पर हमें इसको काबू में लाना, फैसल माशाल्लाह जैसे उन्होंने बताया, वे हफ्ते में 10 दिन में 15 दिन में आपस के मशवरे से बदलते, और जो अच्छा काम करने वाले फिक्रमंद साथी, फैसल बदलने का मतलब है कि बारी लगा दे, बल्कि ये है कि जो दो आदमी, चार आदमी, पांच आदमी, हर जगह अलग अलग नौयत होती है, कहीं पांच आदमी ऐसे फहाल हैं जो काम चला सकते हैं, तो ऐसे साथियों को बारी बारी बदल कर फैसल बना, और फैसल वो पूरी जिम्मेदारी से अपना काम करे। फैसल पूरी जिम्मेदारी से केजरीवाली जमात मुलाकात, उसकी फिक्र कौन करेगा, सारी जमात मुलाकात कर रहे, फैसल करेगा, मौका पर मौका तरक्की देगा, खुद नहीं दे पा रहे किसी साथी से दिलवा, भाई जरा दो चार मिनट बात करो, आज दूसरा गश्त है हमारा, साथियों को थोड़ी तरतीब दो, जमात की नुसरत कर रहे हैं, तो मौका ब मौका जो उस लाइन की जरूरी मुजाकरे करें, बहुत लंबा ना करें कि आधा घंटा रोजाना हो जा रहा है, फिर जरूरी बैठना होगा तो लोगों को मलल होगा, फिर उसके बाद अपने जो मेहनत का निज़ाम है वो जारी कर दें। मशवरे के बाद अगर ज़रूरत है जमात बैठी है थोड़ी देर के लिए अपना निज़ाम बना, लेकिन लंबा बैठना ना हो। एक बुजुर्ग से सुना कि इस वक्त हमारा काम का वक्त मुजाकरों ने ले लिया है, किसने ले लिया, जो काम का वक्त है 2.5 घंटे जिसमें हमें घर घर जाकर नए नए लोगों से मिलना, अगर हम ही लोग आपस में बैठ गए और मुजाकरे में फिर गैर जरूरी शुरू हो गए, कपड़ी बातें शुरू हो, फिर वहां से निकले तो होटल पर चले गए, चलो थोड़ी चाय पीकर जाते आज, चाय पीने के बाद अब एक ना जरा मैं पान लेकर आता हूँ, तो वो उसमें आधा घंटा निकल गया हमारा, जो एक मुलाकात हो जाती इतनी देर में। वक्त की हम कदर करें, वक्त की कदर करें और अपने वक्त को काम में लगा, हमारा वक्त बहुत कीमती है। मदरसे के मदरसिन को देखते हैं घड़ी देखकर जाते हो, 7 बजे का मदरसा है तो रास्ते में कहीं नहीं ठहरते, बल्कि बहुत से मदरसिन तो सर्दियों के मौसम में सुबह चाय भी नहीं पी पाते, रिसेस में पीते चाय, बहुत से मदर हिप्स के खसूस जो मदरसिन होते हैं तो वो चाय नहीं पी पाते सुबह, तो रिसेस में चाय मंगवा कर पी लेते, अगर चाय पीने रहे तो वहाँ काम रह जाएगा, महदूद वक्त है, 15 बच्चों का सबक सुनना है, सबक पारा सुनना है, तो पूरा नहीं हो पाएगा, फिर बच्चों को जाना होगा, तो वो चाय नहीं पी पाते, तो हमारा भी वक्त उतना ही कीमती है। अगर हम इतने 15 मिनट रुक गए तो मुलाकात कम हो तो आदमी निकल जाएगा, और ऐसा ही होता है बहुत सी मरतबा, जाकर पूछते हैं तभी चले गए। तो हम अपने वक्त की कदर करें, बहुत कीमती सरमाया है, तरतीब के साथ मुलाकातों का निज़ाम राइज करे, और जो हुई उनको लिखते रहे ताकि हमें याद भी रहे कौन कौन बाकी रह गए मोहल्ले में, इनकी हो गई, ये हो गई, ये हो गई, इनकी 1, 2, 3 ये 5 मुलाकातें रह गई 100 में, ये 5 कब मिलेंगे, रोजाना घर गए लेकिन नहीं मिल पाए, पता चला कि इतवार को ये छुट्टी होती है तो मिलते, और बातें वो होंगे कि वो महीने की 4 में से 3 इतवार को भी कोई प्रोग्राम बनाते, 1 इतवार घर होते तो महीने में वो 1 ही दिन मिलते हैं, तो उनको उस वक्त मिल जाएगा, और बाजे ऐसे मिलेंगे जो हर महीने भी नहीं मिल पाएंगे, हर महीने में भी वो रोजाना का उनका मामूल ऐसा है कि हर महीने में भी एक बार नहीं मिलते, वो उनको को महीने 2 महीने में मिलते हैं,
वो तरतीब कायम करके एक एक आदमी से मिलना है, करेंगे इंशाल्लाह। उनके मस्जिद वाले क्या राय करेंगे? आप लोग हज पर कुछ नाम वाम लिखते तो पता चलता है कौन सी मस्जिद है, सभी तय करें इंशाल्लाह करेंगे। और ये जो कारगुजारी है फिर आपके महाना मशवरे में आनी चाहिए हर मस्जिद, हर मस्जिद। तो एक महीना दो महीने गुजरेंगे कि सारी मस्जिदें इस तरतीब पर ऊपर जाएगी और नई नई जगहों पर भी इसी तरतीब से काम शुरू होगा, तो 100% लोगों से मुलाकात हो जाएगी। और फिर उसी मुलाकातों में जो हमें काम करना ही हुआ है कि ये जो 6 सिफात है, ईमान, नमाज, इल्म, जिक्र, इकराम, अखलाक, इखलास और दावत, तो इन चीजों के फजाइल बयान करने क्या करना है, फजाइल बयान, ये हमको सीखने की जरूरत। हम में से बहुत सारे साथी हैं जो इज्तिमाई मजलिस में बिठावे तो आधा घंटे बयान कर सकते 6 नंबर, लेकिन इनफिरादी बात में वो नहीं कर पाते, वहां जाकर सीधे तश्कील शुरू कर देते, यही होता है, बोलो ना भाई। इनफिरादी में हम जब मुलाकात के लिए जाते हैं किसी के, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, क्या सलाम मुतारफा कर, अरे भाई यार कुछ करो ना इस मरतबा, तो तुम्हारा नाम कितनी मरतबा से आता है, यही होता है, बोलो ना। हालांकि हमारी हर चाहे पुराना साथी हो नया साथी हो, मुलाकात में जाकर पहले तरजीबी मुजाकरा करें और वहीं से माशाल्लाह अल्लाह पाक का फजल है, जो इनामात अल्लाह के उसको गिनवाएं कि अल्लाह ने हमको ईमान दिया, इबादत की तौफीक दी, उस भाई में और कोई खूबियां तो उसको उजागर करें, माशाल्लाह अल्लाह पाक ने आपको बड़ी सलाहियत से नवाजा, तो उससे तबीयत दिल का दरवाजा खुलेगा, बाद में बात सुनने पर आमादा होगा, और तश्कील की बात शुरू से ही शुरू हो गए तो घबराहट पैदा हो गई, उसको भी अभी जो कांप रहा होगा कि भाई 4 महीने वाली बात है, नहीं रुक छोड़ेंगे नहीं, और पता नहीं, तो वो कोई ना कोई उसी वो सोचने में ही होगा, सुनने में नहीं होगा कि जान कैसे छोड़ा। तो इसलिए इसको हमें सीखना है, इसकी कमी जाकर हमें, चाहे एक आदमी है दो आदमी है, उनसे तरने भी बाल, ईमान का फायदा, इबादत का फायदा, नमाज का, जिक्र का, तिलावत का, और इन फायदों को मुंह भर के बोले, कैसे बोले बोलो ना भाई, मुंह भर के बोले फायदों, रोते रोते नहीं, भाई सामने को अल्लाह पाक ने ईमान दिया है बहुत ऐसे नहीं, बल्कि मुंह भर के बोले, देखो अल्लाह का कितना बड़ा करो, अल्लाह का कितना बड़ा, जैसे बोलते मुझे एक दूसरों की मुलाकात में जैसे कोई रिश्तेदार रिश्तेदारी में आते हैं, कोई दोस्त दोस्त के घर ले गया है, भाई जो आप पूरा अपने घर से आपको कि क्या सोचे दुर्वाशा करो किचन चैन, आओ आओ बताओ तुमने तो, अरे भाई नहीं नहीं, अरे नहीं नहीं तुम्हें जो है कहते, अरे होता ना होता है, दुकान पर मिलने गए तो आप कहते हैं आप पूरी अच्छी दुकान आपकी चक्को स्टॉक के पाछड़ के गोडाउन के पहली बाजू दे गोडाउन आपड़ा छे पाछड़ पहली बाजू एक नव गोडाउन बनी रही, कैसे मुंह भर के बताता है सब, अरे बोलो ना भाई, ऐसे ईमान अमल के फायदे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंह भर के बताया, अरे बताया नहीं बताए, वो फजाइल की किताबों में है, मुंह भर के फायदे बताए, ईमान का फायदा बताया, नमाज का फायदा बताया, नमाज की तरफ चलने वाले कदम का फायदा बताया, सर्दी में वुजू करने का फायदा बताया, और गर्मियों में धूप में चलने का फायदा बताया, वो सुनकर अच्छी तरह से इसके मुजाकरे हैं, वो असल हैं जो रगबत पैदा करने वाले, ऐसे जिक्र का फायदा है, अल्लाह का नाम लेने की फजीलत है, तिलावत कलाम पाक के फायदे, अखलाक के फायदे, और इसका मैदान वसी है, इन चीजों के जो फजाइल उसका मैदान बहुत वसी है, महदूद नहीं है, लेकिन चूंकि हमारी बुनियादी कमी सुनने की, पुराने जो लोग थे ना फजाइल की किताबें उनको अजबर रहती थी, बहुत से पुराने साथी ऐसे मिले फजाइल की जो किताबें उस, यानी रोज 1.5 घंटा 2 घंटे बोलते ही जा रहे हैं, फजीलतें बोल रहे हैं। मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह का एक मकतूब में मैंने इस बात पढ़ा,
कहते इंग्लैंड में मैंने किसी जगह 1.5 घंटा एक आदमी का बयान सुना जो आमी आदमी था, लेकिन उसने 1.5 घंटे में 200 सही हदीसें बयान की। कितनी हदीस है? वो फजाई की हदीस है। तो वो ध्यान से उसी को लेते थे और कोई मवाद नहीं, नकाली वो जानते नहीं, बल्कि जो सुना है उसको अपने जबान में वो मफहूम क्या हदीस पाक का बार बार बोलते थे, भाई हदीस पाक का मफहूम है, हदीस पाक के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया। तो वो जब हम लेंगे सुनेंगे तो हम बोलेंगे, आदमी जो सुनता है बोलता है। बच्चा कौन सी जबान बोलता है? बोलो भाई, जो जबान घर में बोली जाती है उसको पढ़ाई जाती है ब्लैक बोर्ड पर, कैसे बोलता है वो सुन सुन के बोलता है। इसलिए जो बहरा होगा वो गूंगा भी होगा, बचपन से जो बहरा है वो बोलेगा नहीं कभी भी, जो बहरा होगा वो गूंगा होगा, तो उसने सुना ही नहीं तो कैसे बोलेगा वो। तो इसलिए ये मुलाकातों में और हमारे मुजाकरों में हमें जो बात लानी है वो ये है, फजाइल को मुंह भर के बोलना उसमें बड़ी ताकत है, अपनी जान देने के लिए तैयार हो जाएगा, सिर्फ 4 महीने के लिए नहीं। अगर सही तौर पर हम पूरी बात रखते हैं तो नया से नया आदमी भी 4 महीने जाने की नियत कर लेगा, नकद नहीं तो महीने बाद 2 महीने के बाद भी करेगा, लेकिन पहले बात और फिर उसके बाद ये तरतीबे रखकर उनको हमारे उसी बात में घर की तालीम और तरबियत के लिए उसको फिक्रमंद करें। ये पूरा मुजाकरा है, उसी बात में घर में इबादत और तिलावत का माहौल बनाने की बात करें उनसे, और उसी बात में उस भाई से घर की तालीम की नियत करवा कर आगे के 4 महीने चिल्ले आखिर में 3 दिन के लिए, फिर उनका नाम अपने पास एहतमाम के साथ नोट कर ले, इन्होंने 3 दिन की जगह में नियत की। तो हमें याद होना चाहिए, अभी तो पहला हफ्ता है। बहुत से मरतबा ये होता है कि मस्जिद की जमात नाम बहुत सारे लेकर आती है, 20-25-50 नाम होते हैं, लेकिन जब उनको जाना है उससे पहले किसी को याद ही नहीं है कि भाई किनके किनके नाम आए, तो फिर उनके तफक्कुद और वसूली का निजाम नहीं बन पाता, इसलिए साथी वसूल। तो ये सारी चीजें उस वक्त काबू में आएगी जब मशवरा अपने सही डगर पर हो, उसमें सारी चीजों का तफक्कुद होगा। अभी 3 दिन की जमात वसूल होने के 2 दिन बाकी है ना, तो फैसल कहेगा सारी जमात भाई नाम निकालो, कितने नाम है तुम्हारे पास 3 दिन की जमात नंबर 1 के पास, कितने तुम्हारे पास, तो फिर हमारे पास 5 नाम है, तो तुम्हारे 15 नाम है, देखो पूरी जमात का खाका तुम्हारे मोहल्ले से, आप लोग आज तफक्कुद कर लो, ये जमात वसूल कर लो। जमात नंबर 3 भाई तुम्हारे पास तो क्या, हमारे पास 3 ही नाम है, अरे भाई 3 तो है ही मस्जिद, आप मेहनत करो। जमात नंबर 4 के हमारे पास 15 नाम है, तो 2 दिन पहले कब याद दिलाया, जमात वसूल करने से 2 दिन पहले, तो भाई इनका अच्छी तरह तफक्कुद कर लो, जो कच्चे पक्के उनको पक्के कर लो, और वसूली का निज़ाम अभी से आप लोग मजबूत कर लो। एक दूसरों से बात कर भेजो को परसों वसूली करने की, तो अब वो अभी से फिक्र में आए हैं, वरना वही जो एक जमात पहले हफ्ते की जा रहे वो जाती रहेगी और उसके साथी भी मुतय्यन होंगे। और 1-2 साल पहले हमने हमारी मस्जिद से साथियों से अर्ज किया, ऐसा करो जो जमातों में जा रहे 3 दिन उनके नाम नोट करो, पहली जमात में कौन है, दूसरी में, तीसरी। 2-3 महीने करने के बाद उनसे कहा इसमें निकालो नए कितने गए 3 महीने में 3 दिन, ये 3 जमातें जो घर जा रही है हर महीने उसमें नए कितने गए, तो उन्होंने निकाला कि बहुत कम फीसद है नए, ज्यादातर वही है जो पहले से जा रहा है वही आ जाते। मसलन मेरे साथ 2-5 आदमी थे, मैं जाता हूँ 2-5-6 आ जाते हैं, नए उसमें 1-2 ही होते हैं, इनके साथ कुछ आदमी थे वही जाते हैं। तो जब इस तरह तफक्कुद के साथ चलेंगे तो पानी पहुंचेगा पूरे मोहल्ले में सब जगह, और एहसास पैदा होगा कि हमारी मेहनत कितने फीसद लोगों पर हो रही है अपनी मस्जिद के अतराफ में। लेकिन ये सारी चीजों का दारोमदार किस पर है भाई, बोलो ने भाई, अरे बोलो ने भाई, मौजिन साहब की अजान पर है कि वो अजान बराबर देंगे तो सब आ जाएंगे, किस पर है, हमारे मशवरे पर। तो करेंगे इस तरह से इंशाल्लाह, और 2.5 घंटे पूरे फारिग कर, बल्कि अब तो इस मजमे से तो 2.5 घंटे का मुतालबा करना शायद कम है, अक्सर 10-20 साल से तबलीग में लगे हुए, बढ़ावे अपना वक्त और सुबह से काम शुरू कर दे। दुनिया के जितने काम हो रहे हैं वो सुबह से ही शुरू होते हैं, सुबह से शुरू हो जाते,
तो वो काम तकमील तक पहुंचते हैं, रात होते होते काम पर कुछ रह जाता है, फिर अगले दिन से उसको पूरा करते हैं। तो इसलिए ये जो है भाई शाम को असर से ईशा असर से बल्कि सुबह से करे, चाहे एक जमात भी अगर हरकत में रहेगी ना एक जमात भी, तो उस मस्जिद में फिजा बनती रहेगी। जल्दी फजर हो गई, अपनी इशराक वगैरह से फारि हो, अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाए, दुआ मांगे। ये कमी है हमारी मेहनत की कि दुआ के साथ और अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होकर हम निकले, अल्लाह से मांग कर निकले, तो हमारी मेहनत में ताखीर पैदा होगी। और सुबह से काम शुरू, पहले घर नहीं मिले दूसरे घर चले, वहां नहीं मिले तीसरे घर चले, वहां नहीं मिले चौथे घर चले गए, फिर हम थकावे अपने आप। थकाना भी एक काम है, थकाना भी बोलो ना भाई, अपने आप को थकाना, थके चूर होना है। और थक गए अब अल्लाह से मांगना कि अल्लाह हम तो थक गए, तो हमारी मदद फरमा दे, तू ही हमारे लिए आसान कर। तो सुबह से शुरू करेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन करेंगे सुबह से शुरू? याद रखेंगे फिर इंशाल्लाह। अरे भाई याद रखेंगे इंशाल्लाह। इसलिए सुबह से शुरू करने के लिए एक तो यह है रात में जल्दी सोना जरूरी है। आप कहेंगे भाई हम तो सूरत में रहते हैं, दावत जो है ना दावत वो पूरे माहौल और मौसम को बदलती है, लेकिन उस वक्त बदलती है जब दाई मुअस्सिर हो। दाई कैसा हो? मुअस्सिर हो। और अगर दाई मुतासिर है, यही बोलता भाई हम तो सूरत में रहते हैं, हमारे सूरत में तो बहुत देर तक जागने का रिवाज है, तो फिर वो दाई माहौल नहीं बदल सकता है, वो दाई माहौल नहीं। और अगर मुअस्सिर है कि भाई हम जहां भी हैं लेकिन हम तो हुजूर के उम्मती हैं, और हुजूर अलैहिस्सलाम तो दीन के हर चीज का अदब लेकर आए, हर चीज का दीन लेकर आए, सोने का भी, उठने का भी, खाने का भी, पीने का भी, तो हमें उसको जारी करना है, तो फिर इंशाल्लाह वो दाई मुअस्सिर होगा। रात में जल्दी आराम कर लो, अल्लाह तौफीक दे सुबह जल्दी उठ जाओ। अगर रात में उठकर रोए धोए हैं तो सुबह फजर बाद मेहनत करने का और मजा आएगा। रात में उठकर रोए धोए अल्लाह के सामने दुआएं मांगी हैं अपनी उम्मत की हिदायत के लिए, अब फजर बाद और ज्यादा मजा आएगा काम करने। तो तय कर दे इंशाल्लाह रात में बर वक्त आराम कर ले और फिर सुबह से अपना काम शुरू करें। बहुत से मरतबा शैतान है या असल में मुलाकातें रात में जो होती, इसलिए हमने निजाम बनाने के 12 बजे तक मुलाकातें करेंगे। क्या करेंगे? और कोई ऐसा आदमी है जो नहीं मिल पाता है, उसके लिए कभी एक आध दिन ऐसा करना पड़ा कि देर तक, वरना रोजाना का मामूल ना बनावे, वरना वो तो हमारी फजर कजा करवा देगा। देर तक जागेंगे तो फिर छूटने में मुश्किल हो जाएगा, और जिन फराइज को जिंदा करने के मेहनत कर रहे हैं वो हमी से छूट जाएगा। तो इसलिए ऐसा क्यों ना करें कि भाई सुबह क्या माहौल बना दे मुलाकातों, इस वक्त माहौल नहीं है इसलिए सुबह मुश्किल हो रही है, वरना वही मुलाकात है इंशाल्लाह सुबह हो जाएगी। बाजे लोग बच जाएंगे फिर, उनको कभी हफ्ते में एक आध दिन इस तरह से मुलाकात उनकी रात में कर ली, या और कोई वक्त इनका ऐसा तलाश करके उनको उसमें मिल लिए, बाकी सुबह से अपना काम शुरू करें। तो सुबह से काम कर शुरू करने का फायदा ये होगा कि देखो जमातों की रवानगी, वापसी पर उनकी कारगुजारी, और मेहमान जमात जब मस्जिद आती है ना उनकी सुबह आती, उनका इस्तकबाल, उनकी नुसरत, ये सारे तकाजे उस वक्त होते हैं। और मुलाकात का भी माहौल बना देंगे तो मुलाकातें भी सुबह ऐसा हो जाएगी। करेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन करेंगे? और इसको काबू में लाएंगे। ये तो कभी ना बोले कि काबू में नहीं आ रहा। अच्छा भाई बारडोली से एक आदमी आया था, बारडोली से, बारडोली अबूजर, है कोई भाई? जरा इनको सीधा ही रास्ता दे दो ना। इधर इधर आपके यहाँ तालीम होती है मस्जिद? कब होती है, कितनी देर होती है, क्या पढ़ते हैं? आज के बाद हमारे यहाँ जो तालीम होती है तो उसके अंदर हर हिस्से के अंदर से तालीम करते हैं। माशाल्लाह। कितनी देर होती है? तकरीबन 10 मिनट के करीब। कितने लोग बैठते हैं? ठंडी, ये ठंडी के दिनों के अंदर 35 से 40 का मजमा होता है, और जब फजर का वक्त जल्दी होता है
उस वक्त तकरीबन 5:30 बजे तो उस वक्त मजमा कम होता है। नमाजी कितने होते हैं? नमाजी हमारे यहाँ पे 70-80 होते हैं। कुछ कमी पेशी है बैठने वालों में? कम हो रहे हैं, बड़े हैं? अभी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े हैं। सर्दी के सर्दी गर्मी का हिसाब है आपके यहाँ? गर्मी के अंदर मजमा कम रहता है नमाज में। आप लोग उसकी फिक्र नहीं दिलाते? मुलाकातों के अंदर मौला फिक्र दिलाते हैं। गर्मी में भी फर्ज तो है जी जी, उसमें भी मुलाकातों में फिक्र दिलाते हैं। लेकिन अब इसको जरा और ताकीद करोगे हैं, मौसम में फर्ज तो गर्मी में भी है। वही आजमाइश के दिन होते हैं, वही आजमाइश के दिन होते हैं। रात छोटी है, 12 नहीं आ रहे। अच्छा, ये बैठने वाला जो मजमा है आपका, वक्त लगे हुए साथी भी होते हैं और नए साथी भी होते हैं? तो ये जो नमाजी आपके आते हैं 70-80 होते हैं, तो वो ज़्यादा लोग फजर के बाद आपकी तालीम में शरीक हो, इसके लिए आप लोग कुछ मेहनत करते हो? इसके लिए घर घर की जो हम मुलाकातें करते हैं उसके अंदर 6 सिफात के दायरे में रहकर बात भी करते हैं, और जमातों में निकलने के अतबार से भी तश्कील करते हैं, और मकामी काम में जुड़ने के अतबार से भी तश्कील करते हैं। जो मस्जिद में आने वाले 80 आदमी हैं उनकी मुलाकातें होती हैं घर घर की मुलाकात? जी, उनकी भी मुलाकात करते हैं बैठ कर? जो 80 आदमी मस्जिद में होते हैं उनकी भी घर पे जाते थे, जोड़िया बनाई है तो गली वाइज गली घर घर की मुलाकात में, उनके घर जब उनका नंबर आता है उनके घर पे भी उनके घर में बैठ के मुलाकात होती है माशाल्लाह। अच्छा, घरों में तालीम है? घरों में तालीम होती है? जी जी होती है। कितने घरों? 55 के करीब घरों में तालीम होती है। और घर कितने? 223 मकान आते हैं। ये 55 कितने दिनों से है? ये लॉकडाउन के पहले यानी फेरिस बनाई थी उस वक्त की कारगुजारी। अरे, उस वक्त शुमार किया था जी, फिर लॉकडाउन के बाद शुमार नहीं किया। काफी लॉकडाउन का पूरा हुआ भाई? 2020 मार्च, जुलाई, अगस्त। काफ़ी लंबी मुद्दत होगी, यानी कितने साल का आपका वो है, कितने साल में तालीम भी दाखिल कर दो? यानी वो अभी रह गया है वो अल्लाह कर, हर साल यानी सालाना तहकीक करते हैं। ये जो रोज़ाना का अपडेट है भाई, रोज़ाना मुलाकातें करते हैं ना, रोज़ाना एक घर में पड़ी, कहीं बंद हो गई थी दोबारा शुरू करवा दी, तो रोजाना का काम है हमारा। मस्तूरात के तालीम के हल्के आपके मोहल्ले में जी कितने हैं? पहले एक थे, अभी अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा एक जगह शुरू हुआ है। दो जगह कितने मस्तूरात जमा होते हो? पहले जब एक थी तो हमारे बुजुर्गों ने फिक्र दिलाई थी, उसके लिए एक हमारे पटरी के ऊपर एक जोड़ रखा गया था, तो उसके बाद साथियों के अंदर फिक्र पैदा हुई, तो उसके बाद दूसरा एक जगह नई जगह पर तालीम शुरू हुई। उसका फायदा ये हो, पहले पूरी बस्ती के अंदर एक जगह होती थी तो तकरीबन 20-25 मस्तूरा जुड़ती थी, तो इस तरह हल्की के मशवरे से साथियों से मुजाकरा करवाया, मजदूर की बात की, तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह दो जगह तालीम होती है, एक जगह पे तकरीबन 30-35 मस्तूरा जुड़ती है और दूसरी जगह पे भी 25-30 मस्तूरा जुड़ती है। यानी हल्का बढ़ाने का फायदा हुआ जी, जो पहले फायदा समझ में नहीं आया कि जब मस्तूरात का जोड़ दिया तो फ़ायदा समझ में आया, और किया तो फ़ायदा हुआ माशाल्लाह, अच्छी बात। उसमें एक फ़ायदा ये भी हुआ, पहले क्या है कुछ मस्तूरात जो थी खाली उन्हीं की तालीम वगैरह जो दे होते थे, फिर जब हमने दूसरा हल्का शुरू किया तो हमको ही फिक्र पैदा हुआ, 6 सिफात और कौन कौन मस्तूरात कर सकती है, तालीम और कौन बहने कर सकती है, उसके बारे में फिक्र हुई, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी तालीम करने वाली बहनें और 6 सिफात के मुजाकरा करने वाली बहनों यानी बड़ी माशाल्लाह। अब तीसरा हल्का करने की कोशिश है कि दोबारा जोड़ करना पड़ेगा 2-4 साल में? इंशाल्लाह। आपकी खुद की फिक्र है माशाल्लाह। देखो ये एक यानी काम में वसत हुए, एक से दो हल्के हुए। अब आपकी मस्जिद की जमात ही ये रुख पर रहे कि 2-3 कैसे? फिर जब आपने इस्तेदाद पैदा हो तो हल्के के जिम्मेदारों के पास जाओ और उनसे मशवरा कर, देखो ये हमारी इस्तेदाद बनी है, हम लोगों की राय है कि एक हल्का और पड़े। आप समझ रहे हैं माशाल्लाह, ठीक है, अच्छी बात। भाई देखो, बात वाजे हैं,
और कई बार सुनिए इसको कि हमारी जो तालीम है सबके लिए मस्जिद की, सारे नमाजियों के लिए। इसलिए ऐसे वक्त में हो जब सारे नमाजियों को बैठना आसान, आपस की मुशावरत से कर और मेहनत के साथ तालीम आने वाले सब शरीक। एक तो ये हमारी कॉमन चीज़ है, घर घर की मेहनत में हम उनको फिक्र दिलाते हैं। उनके अलावा वक्तन फ़ोक्तन मस्जिद में आने वाले मुसल्लियों से नस्बत से दो बातें करें, जाकर जो निकल जाते हैं उनको खास तौर से हम और जान पहचान वाले होते हैं या उनके मोहल्ले में मुलाकात कर रहे हैं तो उनको याद दिला दें, फिक्रमंद करें। नमाज के बाद हमारे करीब में बैठे उठ कर जा रहे हैं, थोड़ा सा उनको मोहब्बत के साथ इंशाल्लाह भाई थोड़ी सी तकलीफ आए फायदा होगा। हाँ, मेरा ना अंदाज में नहीं भाई बैसी जाओ, ऐसा नहीं, ये हमारा तर्ज नहीं, बल्कि मुतवाजियाना अंदाज गुजारिश के तौर पर भाई सब फायदा होगा इंशाल्लाह थोड़ी देर तक। इस तरह से अगर साथी हमारे फिक्रमंद हैं तो रोजाना कोई दो चार नए लोग बैठ जाएंगे, और कोई नए लोग बैठे हैं तो तालीम के बाद या हमारे मशरे में शरीक हुए तो मशरे का। अभी एक साथी आया था एक सूबे से, तो वो दो तीन जगह जाकर आया था, फिर उसका मैसेज मुझे आया और उसने मुझे कहा मैं तीन जगह पर मस्जिद में बैठा मशरे में, बम्बई में एक जगह और यहाँ अपने सूबे में एक जगह पर हो गए। तो वहाँ तो मैं एक अजनबी आदमी था, मैं मशरे में बैठा, तो दोनों जगह मैंने देखा मशवरा वाले बैठे, उनका मशवरा करके उठ के सब चले गए, मैं अकेला बैठा रह गया। मुझे किसी ने पूछा कि आप कहाँ से, क्या नाम है आपका, किसी ने मुझे नहीं पूछा, उसने मुझे मुस्तकिल वॉइस मैसेज किया। तो ऐसा ना हो खाली में कोई नया आदमी खाली दुआ सलाम तो कर लूँ, ज़्यादा वक्त हमारे पास भी नहीं उसके पास भी नहीं होगा, क्यों वह खैरियत उठा उठा खाली मुस्कुरा तो दे उसके सामने, नहीं कर सकते इतना, ये भी सदका है, हदीसों में आता है ये भी सदका है। इसकी थोड़ी कमी रह जाती है, इसलिए कोई नया आदमी फिर बढ़ता आया आदमी एक आध दिन बैठा फिर वो चला जाता, और अगर हमने उसको थोड़ा माँ माशाल्लाह वो खुशी थे यार आज अल्लाह तुमने जताया खरा क्यों लाइ तुमने वो शाह इतने दो जुमरे तो कह सकते हैं मशवरे में है तालीम में कोई आदमी अजनबी है उनके साथ बैठे तो तालीम के बाद थोड़ी दुआ सलाम और फिर मौका है थोड़ी बात करने का तो दे हंस पे मौका। तो इस तरह से हमें कोशिश फिक्र हो हमें कि आदमी बने पढ़े, फिर हम नज़र भी दौड़ाइए ना हो कि तालीम के वहाँ से हम नीचे बैठे थे तो वो दुआ के आखिरी कलेमात की याद आई कि बोलिए हम उसके बाद आके खोली हमने भी। जिम्मेदार साथी तो कम अज़ कम मजमे पर भी नज़र दौड़ा, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह तेरा शुक्र है कितने लोग बैठ गए अल्हम्दुलिल्लाह। अब दूसरे दिन नमाजियों को देखकर आपने दुआ करी अल्लाह ये सबको तौफीक दे दे, ये सब बैठ जाओ, अंदर की फिक्र की अलामत, फिक्र की अलामत। इसलिए बेदार होकर मुतफक्किर होकर हम रहेंगे हर वक्त 24 घंटे। दाई जो है ना दाई वो कफल नादिर अली साहब रहमतुल्लाह अलैह जो कहते हैं तीतर के शिकारी जैसा होता है, तीतर का शिकारी बड़ा चौकन्ना होता है क्योंकि तीतर बहुत तेज भागने वाला है, बहुत चौकन्ना होता है उसका शिकारी, कहीं से भी आदमी मिल जाए उसको, कहीं से भी आदमी मिल जाए। हम लोग अब मतलब हमारे पुराने साथी थे इंतकाल कर गए तो उनकी इयादत के वो हॉस्पिटल में थे, हार्ट के प्रॉब्लम था उनको तो हॉस्पिटल में एडमिट, तो हम वही है कि वो बिस्तर पर हैं हार्ट पेशेंट है, लेकिन आप लोगों ने पूरी की उसके बाद उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। सिफत दावत मौका देख कर, लेकिन ऐसा नहीं हर जगह किसी भी तरह चौक बिठावे आदमी, मरदुम शनासी मौका शनासी के साथ दावत का ये जौहर है जो इख्तिलात की इब्तिदा है। इख्तिलाफ नहीं है, इख्तिलाफ नहीं क्या इख्तिलाफ इसकी इब्तिदा है। आदमी घुलना मिलना सीखे, घुलना मिलना सीखे, नया आदमी सलाम करिए तालीम में थे उनके पास बैठ गए, हम बैठे थे दो आदमी जगह नहीं थे थोड़े हम हटे खाली इतना क्या, ये भी इसका भी हुक्म है मुसलमान के इकराम में खाली हिले जगह नहीं फिर भी खाली ऐसे ऐसे कर, तो ये भी उनका इकराम है।
और जगह है हकीकत में थोड़े हटकर उनको आगे बढ़ाना जाओ। क्योंकि अभी तो देखते हैं कि हमारा मजमा भी इसके मुतासिर हुआ। पहले था कि तबलीगी उनवान पर जहाँ भी तालीम हो बयान हो तो मजमा हमारा जुड़ा रहता था, वो मुतकल्लिम भी जोड़ता था और कुछ साथी भी होते जो जोड़ लेते। लेकिन अभी हमारी बहुत सी मस्जिदों में तालीम में भी देखते, क्योंकि माइक आ गए ना तो हमारे साथी भी सब दीवारों पर चारों तरफ टेक लगा कर बैठे तालीम हो रही है। पहले तबलीग में चीज़ नहीं होती थी, और जगहों पर देखते थे भाई लोग बिछड़े बैठे हैं, कोई बोल रहा है कोई पढ़ रहा है, लेकिन जहाँ तबलीग के नस्बत से मजमा जुड़ता था तो पूरा मजमा जमा हुआ रहता था। वो जोड़ने वाली बात थोड़ी कम हुई है तो मजमा इधर उधर बिखरा पड़ा है। और तालीम में भी जो है तालीम हो रही है और अपनी अपनी जगह सुन्नत पढ़ के कोई वहाँ है कोई यहाँ है कोई टेक लगा कर कोई बाहर बैठा है, तो ऐसा ना जुड़ते हुए जोड़ ले मजमे को। बस एक जो रात मौलाना ने रहबरी फरमाई बहन में कि भाई नमाज पढ़ के फौरन आ जाओ भाई आ जाओ, शुरू न कर दे, बल्कि सुन्नतें हैं दो नफल की भी, क्योंकि इतनी देर तो आम वतन होती है, फिर उसके बाद मुतकल्लिम खड़ा हो गया। अब खड़ा हो गया तो अब सब जमा हो जाए और उसमें हम पेश हों आगे हों, तालीम के वक्त में बयान के वक्त में गश के मौके पर जमात आई है तो पहली मजलिस हो रही जमात की, हम आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़े हम और फिर इख्तिलात करें तालीम के बाद में बयान के बाद में, तो उससे मजमा बढ़ेगा इंशाल्लाह, करेंगे इंशाल्लाह। और जैसे उन्होंने क्या सारी किताबों में से थोड़ा थोड़ा सर विसर्ग पढ़ा जाएगा, वही तालीम हमारी घर में भी है रोजाना, मोहल्ले के हर घर में तालीम शुरू हो, इसके लिए रोजाना जो हमारी मेहनत है तो उस मेहनत का मुहासबा भी करें। भाई हफ्ते में कितने घरों में तालीम बढ़ी हमारी जमात, जैसे इस हफ्ते में हम 5 आदमियों को वसूल करके लाए 3 दिन के लिए, 4 महीने का एक आदमी वसूल किया है, उसका मुहासबा होता ना अपना, ऐसे हमारे 25 घरों में से कितने घरों में तालीम बढ़ी, तो ये तो महीने 2 महीने का काम है, तो ऑफिसर घरों में शुरू कर 2 महीने 4 महीने होंगे ज्यादा से ज्यादा और सारे घरों में तालीम शुरू हो जाएगी, और ये बहुत ज़रूरी अमल है। अल्लाह पाक ने अज़वाज मुतहरात से खिताब किया, वज़कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा, अपने घरों में अल्लाह की आयतें और हिकमत की बातों का मुज़ाकरा करती रहें, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ये हर मुसलमान के घर की ज़रूरत है, हर मुसलमान के घर की ज़रूरत है कि वहाँ उस घर में घर के माहौल में फ़ज़ाइल को पढ़ा जाए। हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे फजाइल के हलकों से घरों के वो सुराख बंद हो जाएंगे जिन सुराखों से बेदीनी दाखिल होती है। इस वक्त हम इसके फिजा हैं बेदीनी की और सारे घर इससे मुतासिर हो रहे हैं, उसके लिए हमारे पास ये आसान हल है। लेकिन ये तालीम किस कोई नीयत के साथ, तालीम जो है कोई नीयत के साथ हो कि हमें अपने बीवी को बच्चों को घर वालों को दीनदार बनाना, उनके हमें तामीर करनी है, तालीम बराए तालीम नहीं। वजीफे के तौर पर रोजाना 2 सफ़े पढ़े जा रहे हैं, पढ़ने वाले को पता नहीं आज क्या पढ़ा, सुनने वालों को भी पता नहीं कि क्या सुना है। ऐसे ना हो बल्कि नीयत बनाकर उनको मुतवज्जा करके रग़बत पैदा करके, चाहे थोड़ी हो रग़बत के साथ, 10 मिनट हो रही, आधा घंटा घंटा नहीं हो रही, 10 मिनट, लेकिन रग़बत के साथ, तो जो 2 हदीसें 3 हदीसें पढ़ी गई वो समझी जाएगी, उनको याद भी होगी और उससे तबीयत आमादा होगी। घर के माहौल में नमाज, जिक्र, इबादत, खिदमत और घर में सादगी, सादगी घर में जिंदा हो, इन मुकद्दस हस्तियों की जिंदगी में असरात है, बेहतरीन असर है उस, बच्चों बच्चियों के दिल में जज्बात पनपेंगे अंदर ही अंदर, अच्छे जज्बात। इसलिए तालीम को मामूली न समझे, खुद हम भी वक्त दें अपने घर वालों, कम से कम भाई मोहल्ले के सारे घरों में नहीं तो मस्जिद के जमात के साथियों के घर में तो शुरू हुई फिर वहां से शुरुआत हो, फिर मस्जिद की जमात के जो साथी 15-20 है, किसी के खाला उसी मोहल्ले में, किसी की चचा उस मोहल्ले में है, किसी की दादी है, किसी की नानी है, किसी की फूफी है, भाई है, बहन है, ये करीबी रिश्तेदारों के घर वहीं ऊपर नीचे होते हैं फ्लैट में अपार्टमेंट,
और जिन घरों में मुलाकातों में जा रहे हैं वहां हम तरगीब दे रहे हैं। लेकिन है कि हदफ बनाकर, कैसे बोलो ने भाई, अरे भाई जरा जोर से बोलो, एक हदफ बना करके हमें 100% घरों में तालीम शुरू करवानी। यहाँ हो गई है भाई, यहाँ भी हो गई, यहाँ भी हो गई, यहाँ बाकी एक फिक्र के साथ। इसलिए हमारे ये सारे उमूर में सबसे बड़ी जो चीज है वो हमारी फिक्र है। बेफिक्री दाई की मौत है। बेफिक्री क्या है? मौत की तरह हर वक्त हमें यही धुन सवार हो कि भाई यहाँ तालीम अभी शुरू, यहाँ तालीम शुरू करवानी। ये भाई ने 3 दिन की नियत की थी, इनको 3 दिन ले जाने, इनके 4 महीने की नियत थी, ये घर के इन्होंने मस्तूरा से 3 दिन लगाने की नियत की थी। बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि मस्जिद की जमात में मस्तूरात की जमात का तज़किरा आता है, होता है, फिर मशरे में कारगुजारी आती है, भाई हमारे यहाँ कोई तैयार नहीं, और मोहल्ले में मस्तूरात में बहुत सी औरतें तैयार होती हैं। अरे होता नहीं होता है, कभी आप लोगों के पास शिकायत आती है मस्तूरात की तरफ कि हम तो 2 महीने से तैयार है, कोई आता ही नहीं है, 10 दिन के लिए हमने तो कब से नियत कर रखी है। तो वहां हमारा उस माहौल में इस चीजों का तज़किरा ही नहीं होता। तो इसलिए फिक्र के साथ और ये तमाम उमूर पर नजर रखते हुए कि भाई यहां तालीम शुरू, उन्होंने नियत की थी, वहां चल रही थी और बंद हो गई अभी, और काम तो महदूद तकसीम किया हुआ है, एक जमात के जिम्मे 50 घर है, तो उसमें आसानी ज्यादा है। फिर आपने महीना होते महीने तक मुलाकातें करते करते अब आप महाना कारगुजारी के लिए जा रहे हैं, तो आपने एक दिन पहले तफक्कुद कर लिया। हर महीने तालीम का कितने दिनों में तफक्कुद करें, बोलो ना भाई, अरे जरा जोर से बोलो ना। घरों की तालीम का तफक्कुद आप हर महीने करोगे तो आपने सामने निचोड़ आएगा, ये महीने में 3 घरों में शुरू हुई, 40 घर से 43 हो गए, 50 से 53 हो गए, और फिर महाना मशरे में आप गए, वहां आपकी कारगुजार उसमें आपने सुनाया कि हमारे ये हुआ ये हुआ, घरों की तालीम गुज़िश्ता महीने 50 घरों में भी, अभी 53 हो गए, फिर अब जाकर मेहनत करेंगे। तो हर महीने का तफक्कुद देकर फिर जाए और अच्छी तरह से महाना मशरे में इत्मीनान के साथ ये सारे उमूर का तफक्कुद आवे। जब मशरे में बैठने वाले गुज़िश्ता 25 से 28 और 2.5 घंटे वाले गुज़िश्ता 8 से अब 10 हो गए, घरों की तालीम गुज़िश्ता 50 से 53 हो गई, रोजा जमात गुज़िश्ता 4 निकली थी 5 हो गई। तो जो जिम्मेदार हैं हलके के वो सारी मस्जिदों का इत्मीनान से ध्यान से सुन रहे, बराबर 1 महीना 2 महीने 3 महीने 4 महीना 5 महीने 6 महीने 11 महीने 12 महीने के बाद इज्तिमा आता है। तो साल पूरा होते होते तो सारे उम्र में तरक्की होगी नहीं होगी? अरे बोलो ना भाई। लेकिन अगर हमारा मशवरा ही जो है उकड़ू बैठ कर हो रहा है तो फिर होगी कि महाना मशवरे में कोई क्या हुआ क्या नहीं हुआ किसी को पता ही नहीं, वो तो सुनाने वाले को भी पता नहीं क्या हुआ, लेकिन जो लिखा हुआ है बोल रहा है वो, तो सुबह उसको लिख कर दिया था किसी साथी ने तो भाई ये सुनाने का, तो आकर बोल रहा है। तो बाजे मरता हुआ बोल जाता है कि हमारे मोहल्ले में 102 मकान है और 203 घरों में तालीम है। अरे भाई क्या हो अरे वो साथी ने लिख कर दिया था ना इसलिए मेरा बोल दिया। अरे होता नहीं होता है ये बेफिक्री, ये क्या है? और बेफिक्री मौत। तो तय करो इंशाल्लाह फिक्र से करेंगे और 100% घरों में तालीम शुरू करवाएंगे। जो तालीम जब शुरू हो जाएगी ना तो घरों में इंशाल्लाह सबसे पहले इबादत जिंदा होगी, कोई बेनमाजी नहीं रहेगा मोहल्ले, कोई औरत कोई जवान बेटी बेनमाजी नहीं होगी, और घरों में सुबह शाम जिक्र होगा, कुरान की तिलावत होगी, सुन्नत वाली जिंदगी आएगी। और फिर जब इबादत का दिन आएगा तो आगे फिर मुआशरत में आएगा और धीरे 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 और काम हो गया समझे पूरा बारी बारी बातें। क्या भाई नियत करते हैं? कौन कौन करते हैं इसकी नियत? और जैसे भाई ने बताया चालू कर दे ये मोहल्ले की जो हमारी हफ्तावारी तालीम है, तो कोशिश ये हमें करनी है धीरे धीरे कि हर 40-50 मकान पर एक हल्का हो जाए। फायदा तो इनसे सुन लिया कितना हुआ, एक था तो इतनी बहने थी, 2 हो गई तो डबल हो गई, काम करने वाली बहने फिक्रमंद हो गई। अब जितनी आपके पास चिल्ले वाली अशरे वाली सहरोजा वाली बहने हैं उनको
कभी कभार जमा करें हल्के की सतह पर आपस के मशवरे से, 2 महीने में 3 महीने में 4 महीने में उनको जमा करके उनको फिक्रमंद करें। और जितनी बहनें पढ़ रही है चिल्ले वाली सहरोजा वाली अशरे वाली, उन सब की तरतीब बना रहे कि उनको मुख्तलिफ हल्कों में जोड़ दें। एक हल्का था आपने 2 हल्के किए, और आपके पास बहनें 2 के 3 हल्के की, 3 के 4 किए, तो बढ़ाते जाओगे तो इस्तेदाद बनती जाएगी, इस्तेदाद बनती जाएगी, इस्तेदाद बनती जाएगी। तालीम करने वाली बढ़ेगी, मुजाकरा करने वाली बढ़ेगी, फिक्रमंद बहनें बढ़ेगी, और उनके रास्ते से उन घरों में तालीम को, औरतों के रास्ते से औरतों का काम आसान। हम तो बराह रास्त उनसे मुखातब नहीं हो सकते, अरे हो सकते हैं, वो बराह रास्त मुखातब होगी। और दूसरा अल जिन्स यमी लिला जिन्सी, कि वो ज्यादा आसानी के साथ उनको कवर कर लेगी, तो उनको हम दाई बनावे। जो हमारी काम करने वाली बहनें हैं मोहल्ले में, 2 जमातें काम करने वाली उनके 10 हैं, तो उन 10 को वक्तन फोक्तन जमा करके उनको हम काम का मकसद समझावे कि काम क्या है, काम से क्या चाहा जा रहा, और उनको दाई बना। दूसरा कि वो औरतें अपने माहौल में दाई बन जा, ईमान की, आमाल की, अखलाक की, दावत की, और वो अंदर फिक्र कर, अंदर ही अंदर, तो फिर वो बहुत मौसर दावत होगी औरतों के रास्ते, और औरतों में काम की फिजा बनेगी। तालीम घरों में शुरू होगी, और औरतें जिस चीज को लेती हैं उनके अंदर पुख्तगी होती, छोटे डॉक्टर आ गए, पुख्तगी होती, जिस इस वक्त उन्होंने रस्म और रिवाज को लिया है, किसको लिया है बोलो ना भाई, यही है, तो रस्म और रिवाज के खातिर तलाकें हो जाते लेकिन नहीं छोड़ती, अरे होती नहीं होती तलाकें, वो रस्म और रिवाज के खातिर शोहर से झगड़ा करके चली जाती, लेकिन वो अपनी रस्म पर बाकी रहती, वो रस्म और रिवाज के खातिर लाखों के कर्जे हो जाते हैं, रुसूमात पूरे हो रहे। अगर उन्हीं, ये उनके अंदर एक इस्तेदाद है और उनकी एक सलाहियत है, उस सलाहियत का इमाला करना है, जो रस्म और रिवाज की तरफ खर्च हो रही है, सर्फ हो रही है, उसको शरीयत सुन्नत की तरफ मोड़ देना है। तो जब उनकी सलाहियत को हम शरीयत सुन्नत की तरफ मोड़ेंगे तो इंशाल्लाह वो उसी पुख्तगी के साथ शरीयत सुन्नत को जिंदा करेगी, और फिर ऐसी मिसालें कायम होगी, ऐसी नजीरें मिलेगी कि हम तसव्वुर नहीं करके, इस खानदान में हो रहा है, ये औरत ने ऐसा काम किया, हम सोच नहीं सकेंगे, उनके अंदर सलाहियत, तो हम उसको, उस सलाहियत का इमाला करें, उसको मुंतकिल करें इधर से उधर, रस्म व रिवाज के मुकाबले में सुन्नतों को बोलें। हमारे जो तालीमी हल्कों में 4th-5th हफ्ते में मुजाकरा होता है बयान, तो ये ना हो भाई किसी के सुपुर्द कर दिया, दोपहर में बयान होता है, अम्मतन हो, कब होता है क्या मसूरत का बयान बोलो ना भाई, जोर बात होता है 3:30 बजे, वो मकरू टाइम है वैसे भी, लेकिन क्योंकि उनकी सहूलत का वो टाइम होता है, तो उसमें भाई बयान इनका तय हुआ था, अब ये चले गए काम पर, तो उन्होंने फोन किया, इब्राहिम भाई जरा तमें जया जाओ हमारा जिम्मे पर, मस्तूरात में आतू ने तो तमें इतना करी देते। अब इब्राहिम भाई वो अपनी दुकान पर, उन्होंने कहा यार, फिर उन्होंने फोन किया, चल करो छोकरों से करी ले, तो फोन करते भाई तू कर दीजिए जरा, जो जो ना कोई जमात हो अपनी बातें कराई दी। तो एक तो उनका 4.5 काम मर्दों में से आधा काम मस्तूरात का है हमारा, घर की तालीम और ये मोहल्ले की तालीम, और फिर भी वो उसके जो बयान हमारे हैं जिसमें हम कुछ इफाम तकलीम कर रहे हैं, सिफात का मुजाकरा ऐसे अंदाज में हो कि वो उनको लेते हुए 6 नंबरों की मेहनत सीख रही हो, ईमान कैसे बनाना है, नमाज कैसे बनानी है, जिक्र की कैसे आदत बनानी, अखलाक कैसे बनाने हैं, दावत का क्या तरीका है, उसको ये 6 सिफात के दायरे में उनको देना है। खाली तकरीर नहीं करनी क्या, कोई भी आदमी जाकर कर लेगा भाई तुम जरा देख लेना, ऐसा ना हो, बल्कि एहतमाम के साथ ऐसे मुनासिब मुतकल्लिम तय करें, वो मुतकल्लिम हुज़रत कर रहा है तो उनको कुर्बानी पर आमादा करें, ऐसे तो हफ्ते में एक दिन है, और हफ्ते में भी नहीं होता, अरब 1.5 महीने में 1 दिन होता है उनको, 1.5 महीने में है, तो अच्छे मुनासिब मुतकल्लिमों के जरिए से मुनासिब बात नकाली ना करे, वहां 6 नंबर को समझाना है, उसको जिंदगी में कैसे लाना है, और फिर उनको घर के माहौल में 5 वक्त की फर्ज नमाजों के साथ, जिक्र तिलावत इबादत के साथ, सुन्नत वाली जिंदगी को इतना बोलना है कि वो रसूमात सारी मान पड़ जाए। अभी हमारे माहौल में रसूमात बोली जा रही है रोजाना, 6
शादी में क्या रस्म है, ईद में क्या रस्म है, त्योहार में क्या रस्म है, पैदाइश पर क्या रस्म है, लड़की रुखसत करने की क्या रस्म है, अरे उससे मुजाकरे होते हैं? अरे बोलो ना भाई, नहीं होते आपके? अरे होते हैं, हर घर में होते हैं। कि लड़की को रुखसत करना है तो क्या उसकी रस्में हैं, कौन से कपड़े लाने के हैं, कौन से जूते लाने के हैं, और किस बर्तन में भरने के, उसका पैकिंग कैसे कर, अरे होता नहीं होता? तो ये सारी रस्मों के मुजाकरे, हमारे मुजाकरों के जरिए से सुन्नत वाली बात आ रही है। खाने के आदाब, खाने की सुन्नतों का मुजाकरा हो, सोने के वक्त सोने के आदाब उसका मुजाकरा हो, ईद है, जुमा है तो उस लाइन के, तो सुन्नतों के मुजाकरों की तरफ उनको मुतवज्जा किया जाए। फिर वो माए अपने बच्चों बच्चियों को लेकर उन चीजों को मुजाकरे करेंगे, और जिन चीजों के मुजाकरे होंगे वो चीजें फिर जिंदा हो जाएगी। तो इसको हमें खूब बोलना है, जिस चीज को जिंदा करना है उसको बोलना है, और जिस चीज को खत्म करना है उसको उसको बोलना खत्म कर देना। हमीदुल बातिल भीतर की जिक्री, बातिल का तज़किरा खत्म करके उसको खत्म कर दे। वाहियुल हक भी तज़किरती, और हक के तज़किरे करें, मुज़ाकरे करें। तो मस्तूरात में जो हमारे बयानात है उसमें ये ईमान, नमाज, इल्म, जिक्र, इकराम, अखलाक, इखलास और आखिरत और दीन की मेहनत आखिर में समझानी है कि ये मेहनत का निजाम है। उसमें घर की तालीम को जोर देकर समझाना और उसके फायदे बताने मस्तूरात को, कि वो घरों में तालीम करें, अपने बच्चों को लेकर बैठें, तालीम के साथ उनको सुन्नत वाली जिंदगी का आदि बनावें, और उसका क्या फायदे होंगे घर में, उसके क्या फायदे होंगे, वो फायदे बताने हैं। तो इंशाल्लाह ये मस्तूरात के हलकों के रास्ते से घरों में तालीम का, जिक्र इबादत का, सीखने सिखाने का माहौल बने और मुआशरत में दीन आएगा। लेकिन एक हदफ बनाकर, बेफिक्री के साथ नहीं, बेफिक्री के साथ है कि वहां औरतें जमा हो गई है और मुतकल्लिम को पता नहीं है कि भाई किसका बयान है। फिर वहां से बच्चा कोई आता है मस्जिद में कुछ तलाश करने के लिए, भाई वो औरतें वहां जमा हो गई है ना, किसका बयान है? आजकल फोन आ गए तो फोन कर लेती होगी। फिर वो मालूम करते मस्जिद जमात के फैसल से, भाई किसका बयान तक, कि वो फलां साहब का। फिर उनको फोन, भाई कहाँ हो तुम? कि मैं तो अभी दुकान पर हूँ और यहाँ 3:15 बज गए। तो ऐसा ना हो, बल्कि फिक्र के साथ इसको भी अंजाम देना। तो करेंगे इंशाल्लाह, कौन कौन करेंगे, और महाना मशवरे में इसको तरतीब से लेकर गुजारी ताकि सही रूप से जिंदा हो जाए। ठीक है इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। तो रांधेर से कोई आ जाओ। अच्छा रांधेर वाला आकर गया, अब क्या रह गया? बालोड़ आएगा, भाई बालोड़ आ जाओ। भाई देखो बहुत दूर से आए बालोड़ से, आप लोग जरा सबर से बैठो जी। आपके यहाँ गश्तों का क्या निजाम? शुरू से आ जाते सारे साथी, मतलब अक्सर साथी आ जाते। कितने होते हैं? 25 साथी होते हैं माशाल्लाह। और कितनी जमातें बनाते हैं? 2 जमातें बनाते हैं, 10-10 साथी। और बाकी साथी मस्जिद में बैठते हैं? बाकी साथी दुआ जिक्र इस्तिगफार। कितने घर हैं आपके अतराफ में? हमारे अतराफ में 270 घर हैं। और अपने सब घरों का गश्त हो जाता है? नहीं, 2 मोहल्ले का होता है, 2 मोहल्ले का बाकी है। 4 मोहल्ले बनाए जी। कब तक गश्त करते हैं? ईशा से 10 मिनट अजान से पहले जमात वापसी करती। अजान से 10 मिनट पहले वापस आ जाते हैं। और फिर ईशा बाद पास होती जी? कितनी देर होती? 15 मिनट पास होती, 10 किलो होती। 15 मिनट बात करते हैं, क्या बात करते हैं? ईमान अमल की बात करते हैं। पूरे चार सिफात की होती है या सिर्फ ईमान की और तश्कील की होती है? नहीं, बाज़े मर्तबा जब वो बात करने वाला होता है तो 6 सिफात की पूरी बात करता है। मेरे जैसा नया साथी होता है तो 10-15 मिनट बात हो गई, उसके बाद जो है 10 मिनट ईमान अमल की बात तश्कील शुरू। नहीं, एक तो यह कि 10 मिनट बात हुई, एक है 20 मिनट बात हुई। कोई पुराना साथी था उसने बात थोड़ी ज़्यादा की, नया साथी था उसने कम की। लेकिन एक है कि एक ईमान की बात हुई 15 मिनट और फिर 5 मिनट तश्कील की बात हुई। इस तरह होता है
या थोड़ी देर ईमान की भी बात हुई, नमाज की भी बात हुई, इल्म ज़िक्र की भी बात हुई, और इकराम मुस्लिम पर भी बात हुई, इखलास नियत की भी बात हुई, और अखीर में भी तशकील इबादत करके तशकील हुई। ऐसा भी होता है? ऐसा भी होता है, ऐसा ही होता है। नहीं, ऐसा बाद मतलब ऐसा होता है, बाद मतलब वैसा होता है। अच्छा, तशकील नकद कभी तशकील होते हैं आप गश्त के भाई रमजान में भी है तो अक्सर नकद जमा की बात होती है, वरना आम मतलब नहीं है। रमजान में भी निकल जाती है नकद? हाँ, बनती है। तो फिर गैर रमजान में क्यों निकलते हैं? जब रमजान में बनती है तो एक मामूल तो बन चुका है, गैर रमजान में भी इसकी बात करो। ठीक, दूसरा कश करते हो कहाँ पर? पड़ोसी बस्ती में, पड़ोसी मस्जिद में। मस्जिद में, वो मस्जिद में मस्जिदार जमा थे जहाँ दूसरा कश करते हैं? हाँ, एक दो आदमी होते हैं, ज्यादा नहीं। कितने ऐसी मस्जिद है आप? तीन मस्जिद है। और कुल मस्जिदें कितने आपके हैं? फिर दस। अच्छा, ये तीन मस्जिदें कब से ऐसी है? चार पाँच साल इसी तरह। तो आप दूसरा जो गश्त कर रहे हो उसके जरिए से खड़ी नहीं हो रही? कुछ अभी ये साथी यानी हुए हैं, पहले तो कुछ भी नहीं था, तो अभी हुए। और अभी जो बंजर बस्तियां हैं वहाँ, जैसे हमारे पास है 20 किलोमीटर 10 किलोमीटर का, तो वहाँ भी गश्त साथी गश्त करते हैं। वहाँ गश्त करते हैं जी, बंजर बस्तियों जी, जहाँ कुछ नहीं है वहाँ पर, जहाँ कुछ नहीं है, निकलने भी नहीं है कुछ। ठीक है, अच्छी बात है। शिफा क्या गश्त जो है, गश्त वो हमारे काम में रीढ़ की हड्डी है, जैसे जिसम में रीढ़ की हड्डी है, जरा एक नस दबती है तो गया होता है, एक नस दबी तो गया। इसको दर्जा देते हैं रीढ़ की हड्डी जैसा। जितना ये सही होगा, फिक्रों के साथ होगा, तो बहुत मुअत्तर अमल है। माहौल बदलने में इसमें बड़ी ताकीद है। अमूमी गश्त उसका बड़ा किसी से सुना कि हमारे काम में दिमाग से ज्यादा दिल का हिस्सा, ताकि अपने शरीर ऊपर अंदर कुड़न है, इसे करना। आदमी गश के दिन मारा मारा देखने का अपने वैसा नहीं होता तो बनने का। तो तुम क्या करते हो? किसी के घर में शादी हो जाए, वली की दावत रखी है उसने, और 500 आदमियों को खाना खिलाना है, और उसके तो दो बच्चे हैं, दो बेटे हो रहे, वो तीन आदमी है, तो तीन आदमी मिलाकर खिला सकते हैं 500 को? वो क्या करता है? वो बोलो ना भाई, दोस्तों को बुलाता है खिदमत के लिए, दोस्तों को, दोस्तों के बच्चों को, उनको, रिश्तेदारों को, खाला भाई का, भूपी का, इनको सबको, फिर जो 500 मानस खाते हैं, कौन खिदमत करते हैं, उसके साथ करता है ना। और अब खिलाने का दूसरे दिन 11 बजे के, तो सुबह 7 बजे का वो हरकत में आता है, और खाना कब खिलाना है? 11 और 7 बजे। भाई फिर कैसे जो वो नहीं आया, वो नहीं आया, वो नहीं आया, कहाँ खिलाएंगे, कहाँ दिखाएंगे, प्लेट है कहाँ है, थालियाँ कहाँ है, अरे करता ना करता। तो 11 बजे खाना शुरू हो जाता है, और अगर ये आदमी फिक्र ना करे तो बोलो भाई खाना शुरू होगा, गरम बरम निकाल। इसी तरह हमारे इन अमलों से पहले उसकी मेहनत है। तो गश्त के दिन सुबह से मस्जिद और जमात फिक्रमंद हो, और वह पक जाएंगे, लेकिन फिक्र लेकर जा, थोड़े जल्दी आ जाता है, आज हमारो गश्त। फिर घर में बीवी से शाम का कोई काम करे, नहीं आज तो गश्त, बल्कि आप 4-5-10 हफ्ते आपने पाबंदी कर ली ना, तो वो बीवी खुद सोचे कि आज गश्त है ना, आज नहीं जाए, आज वो गश्त में जाएगी। बल्कि कोई और काम आया होगा तो उनको कहेगी कि ना बेटा, आज से तुम्हारे पप्पा को गश्त है, बच्चों को कहेगी। और अगर आप भी कभी भूल रहे होंगे ना, और आप कोई काम कहोगे कि मैं शाम को वहां जाऊंगा, तो वो कहेगी आज तो तुम्हारा गश्त है, आज अपने बच्चों से कहें। बाज़े मर्तबा एक भाई, एक बाप है, 20 साल से गश्त कर रहा है, उसके बेटे जवान हो गए, जवान होकर जिम्मेदारियों पर आ गए, लेकिन कभी उस अब्बा ने अपने बेटों को नहीं कहा बेटा आज अपने साथ मड़ी ने गश्त करके बोल लो। ये बेफिक्री है। तो बेफिक्री के साथ, फिक्र के साथ, कुड़न के साथ, अंदर के कुड़न है जो लोगों के दरवाजे पर जाकर, उस कुड़न के साथ हमें बात पेश करनी, तो इसलिए शुरू से सारे साथी जमा हो जाएंगे। और फिर जैसे तरतीब बताए ना, ऐलान बाअसर आदमी करें, बच्चों के हवाले ना करें, बच्चे सीखेंगे अभी साथ में रहकर,
लेकिन बासर आपने ऐलान कर, इत्मीनान से ऐलान कर। मौलाना जो पहले तवज्जो दिलाए उसमें ये भी होता है, कभी तो सलाम पूरी नहीं फेरे आदमी खड़ा हो जाता है। बल्कि सलाम फेरने का जो मुख्तसर वजीफा है, कभी तीन मरतबा इस्तिगफार तो पढ़ लें, फिर उसके बाद आप खड़े होकर मजमे की तरफ मुतवज्जो होकर जरा अहमियत के साथ बात रखें ऐलान को। और अब जब बात जिसके जिम्मे बात है तो आगे आगे की तरफ वो रहे जिनके जिम्मे आदाब गश्त, सुन्नत पढ़ के इत्मीनान से फिर आप खड़े हो जाए, लोगों को जोड़ लें। और गश्त की अहमियत, जरूरत और फजीलत अगर नहीं आता तो सीखे, चाहे 10-4 महीने लग गए नहीं आता तो सीखेंगे इसको, बाकी जो आता है वो नहीं बोलेंगे। समझ रहे कि जो आता है जिसको बिठाए जिसको जो आता है वो बोलता है गश्त की बात, और कोई फलसफा बयान नहीं करना है। तबलीग में फलसफा नहीं है, तबलीग में तो फजाइल है, उसके फजाइल बताएं, गश्त की अहमियत समझावें, जरूरत समझावें और उसकी फजीलत बता, और फिर जमाते बना लें। साथी बैठे हो ईडी में से, भाई रहबरी कौन कर लेंगे, भाई ये साहब कह रहे मैं कर लूंगा, वो कह रहे मैं कर लूंगा, माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए। आपके साथ मुतकल्लिम ये रहेंगे और रहबर आप रहेंगे, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये 10 आदमी की जमात होंगे। कितनी देर लगी जमात बनाने में, बोलो ना भाई कितनी देर लगी? 15 सेकंड हुए। इधर से इन्होंने कहा था रहबरी के लिए, माशाल्लाह अल्लाह मुबारक कर, आप रहबर मुतकल्लिम रहेंगे, आप जिम्मेदार 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये 10 आदमी की जमात। दुआ देकर में फटा साहब हो जाएंगे, इस्तेफाल में आप हो जाएंगे, यहाँ बात कर लेंगे मुस्लिम भाई। अब इन जमातों को अच्छी तरह से गश्त के आदाब समझा, वरना वो जमाते बनाने आप चलेंगे कोई अच्छा बात है, आप चलेंगे तो खुद ही उसको कच्चा कर रहा है पक्के को भी। गश्त की बात इतनी अहमियत से करें, इतनी अहमियत से करें कि लंगड़े आदमी को हम तय नहीं कर रहे हैं, तो कह रहे हैं कि भाई मैं लंगड़े पैर से जन्नत में जाना चाहता हूं, मुझे भी भेजो। इतने मुंह भर के आदाब बताओ, आदाब इतने मुंह भर के बताओ, फजाइल बताने कश्मीर। लंगड़ा आदमी नहीं चल पाए, वो कह रहे हैं कि मैं लंगड़े पैर से जन्नत में जाऊंगा, मुझे भी भेजो। बूढ़ा आदमी कहे मैं भी जाऊंगा, तो इसलिए जिम्मेदार किस्म के लोग कश्तों में जा रहे हैं, बच्चों को ना भेजते, ठीक है फिर उसमें 100 नौजवान भी चले गए, ताकि पुराने पुराने साथी कश्मीर में जा रहे हैं, उस पर कोई खसूसी जमात ना बना, उसके लिए रोजाना 2.5 घंटे हैं। गश्त के वक्त अमूमी गश्त की जमातें बनाओ और जिम्मेदार किस्म के साथी गश्तों, खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे ज्यादा मुकद्दस कौन हो सकता है, इमामुल अंबिया वल मुरसलीन है आप, इतना बड़ा आपका दर्जा है, और सिर्फ मगरिब से ईशा का गश्त नहीं था आपका, तो कभी सुबह से निकलते थे शाम को वापस आते थे, कपड़े गुबार आलूद होते थे, बाल बिखरे हुए होते थे, और दरवाजों पर चक्कर खा रहे, कभी इसके दरवाजे पर, कभी इसके दरवाजे पर, कभी इसके दरवाजे पर, कभी यहां कभी वहां, और कभी मीना की वादी में जो है खेमों पर जाकर मयूवीनी मयन सोरोनी हत्ता उबल्लिग रिसालत रब्बी वलहुल जन्ना, कौन मुझे ठिकाना देगा, कौन मेरी मदद करेगा ताकि मैं अपने रब का पैगाम पहुंचा दूं और उसको खुदा जन्नत देगा। इतना बड़ा अमल है, उससे अगर तबीयत घबरा रही है तो जरा हम सोचें कि इसमें तो रगबत पैदा हो। इसलिए पुराणों को देखते थे कि बूढ़े बूढ़े भी मारे मारे फिरते थे, बूढ़े बूढ़े साथ, और अपने मोहल्ले का गश्त करते थे, अपने मोहल्ले का गश्त कर रहे हो बुढ़ापे में, रानी हुआ जा रहा और कौन घंटा चल रहे हैं अपने मोहल्ले में, उससे तबीयत है वो फजाइल। जब इसके हम बोलेंगे तो हमको खुद को भी शौक पैदा हो, इसलिए बयादाब करने वाला भी कभी अपनी अपने आप को जमात में जोड़ लेगा, मैं भी जाऊंगा इस जमात में, मैं इस जमात में जमात नंबर 2 में मैं जाऊंगा, और किसी काम के लिए कोई साथी फिक्स न कर दे कि रवानगी के लिए ऐसे फिक्स है, और दरमियानी बात करने के लिए इब्राहिम भाई मूसा भाई कासिम भाई, ये 3 ही कर सकते हैं। किसी काम के लिए कोई साथी फिक्स न, बल्कि बदल बदल कर मुनासिब साथ, ये भी ना हो कि भाई हर किसी को काम सुपुर कर दिया उनको नहीं आता फिर भी, लेकिन बदल बदल कर तय करें।
और कष्टों में फिरने को अपनी सआदत समझे। ये हमारे लिए सआदत है कि अल्लाह के रास्ते का गर्द गुबार हमें नसीब हो रहा है और अल्लाह के नाम पर मारे मारे फिरने का हमें मौका मिल रहा है, अल्लाह के नाम पर अल्लाह के बंदों की खुशामद करने का मौका मिल रहा है। पूरी कुव्वत के साथ गश्त करना, फिक्र के साथ करना। पुरानों से सुनते हैं वो तो गश्तों के दिन रोजे रख लेते थे, आज गश्त का दिन है, सुबह से दिमाम करते थे। तो फिर एक गश्त जो है ना, एक गश्त वो बस्ती में इनकलाब ले आता था। कितने नए लोग मस्जिद आ जाते थे, कितने बेनमाजी तोबा कर लेते थे और नमाज की पक्की नीयत कर लेते थे। तो इसलिए तय करो इंशाल्लाह के गश्तों को फिक्र से करेंगे और कुर्बानी के साथ दो नमाजों के बीच का शाम का वक्त, तिजारत कारोबार का वक्त, गश्त के दिन उसको हम मकूफ करेंगे वहां से। बहुत सी जगहों पर ऐसे साथी है जो गश्त के दिन दुकान बंद कर देते, गश्त के दिन बंद। कल ही आपके यहाँ के मौलवी साहब मुझे मिलो, कह रहे जमात में जाता हूँ किराने की दुकान बंद करके जाता हूँ, अजमत है काम की। तो वो कुर्बानी दे और इंशाल्लाह वो जाया नहीं होंगे, वो जाया नहीं होंगे, बल्कि हमारा ये अहमियत लोगों को काम को समझाए कि भाई बहुत अहम काम है ये, गश्त के दिन ये जल्दी बंद कर देते। हफ्ता और इज्तिमा है ये मगरिब से पहले बंद कर देते, आज हफ्ता और इज्तिमा है, रूटीन ना हो जावे हमारा। वरना उसके बदल के लिए हम बहुत सारे दूसरे काम निकालेंगे, फिर भी उसका बदल नहीं हो पाएगा। कोई काम रूटीन बना तो उसमें जो कमजोरी आई उसकी तलाफी के लिए हमको कोई नए काम निकालने पड़ेंगे और जुजियात बढ़ाने पड़ेंगे, वो जुजियात और ज्यादा बोझ बन जाएंगे, असल काम नहीं होगा। और असल पर कुर्बानी दे दी इंशाल्लाह तो उस असल से हमारे बहुत सारे काम आसान हो जाएंगे। तो इसलिए गश्तों में फिक्र करें, सुबह से मुतफक्किर रहें, ज्यादा से ज्यादा साथियों को जोड़ें। गश्त का जो वक्त है उससे पहले हम मगरिब में हैं, मगरिब से 15-20 मिनट पहले हम पहुंच जाए, अल्लाह से मांगे अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए और नमाजों के बाद नियत करके बैठे। नमाज तालीम में भी गश्त में भी हमारा जो मजमा है वो सलाम फेर के बाहर ना जावे। एक बहुत बुरी आदत हो गई है कि गश्त के दिन या तालीम के वक्त हमारे साथी सलाम फेर के बाहर चले जाते हैं और फिर कोई वजू खाने पर, कोई पेशाब खाने पर, कोई पानी के मटकों के बाद दो आदमी तीन आदमी खड़े वहां तालीम शुरू हो गए, फिर सुन्नत की रकात बांधते और बाद मतलब आधी तालीम हो गई वहां तक खड़े हैं, वहां गश्त की जमातें बन गई वहां तक वो बाहर खड़े। बल्कि नियत करके दाखिल हो जावे कि अब हमें नमाज के बाद अमल करना है। जैसे रमजान के महीने में ईशा के लिए आते हैं तो नियत करके आते हैं कि नमाज के बाद क्या करना है, तो कोई निकलता है बाहर? 100 में से एक आदमी 4-8 रकात के बाद निकलता है और प्यास किसी को नहीं लगती। फारिग होकर अंदर दाखिल हो, तो पानी पी लिया, इस का तकाजा नमाज से पहले फारिग हो गए, चाय वाय पीने की थी नमाज से पहले पी ली, अब यकसू है मगरिब से ईशा गश्त, गश्त के बाद बात होगी, तश्कील होगी, उसके बाद फारिग होंगे। बल्कि हम नए नए लोगों की तलाश में हो कि एक नए आदमी को हम लेकर शरीक हो जाए और यकसुई के साथ बैठे, गश्त की फजीलत, गश्त की अहमियत, जरूरत, फजीलत बताकर जमातें बना लें और फिर आदाब जम कर बतावें और गश्त के लिए रवाना करें। मगरिब बाद गश्त है तो ईजा की अजान पर खत्म करें, इतना ही वक्त बचता है क्योंकि बात होती है उसके बाद तो 40-45 मिनट बचते, और अगर 10 मिनट पहले आए हैं तो 25-30 मिनट बचते। और अगर असर बाद कहीं गश्त हो रहा है तो वो 10 मिनट पहले आ जाए ताकि जमात पहुंच न पहुंच जाए, क्योंकि अजान के फौरन बाद इकामत हो जाएगी। और नमाज के बाद बात हो तो वही 6 सिफात के दायरे में फजाइल हो और 6 सिफतों को बोला जाए, बारी बारी गिनवाना नहीं है सिफतों को, बल्कि 6 सिफात के दायरे में बात हो तो हमारी बातों में ईमान के साथ नमाज की बात आवे, इल्म की भी बात आवे, जिक्र की भी बात आवे, अखलाक की भी बात आवे, इखलास की भी बात आवे और फिर खुरूज की बात करके तश्कील करें। तो ये बात करना हमें सीखना है, अगर सीखा नहीं है तो फिर आदमी कभी ईमान पर बहुत लंबी बात कर ली या कभी और कोई मौजू आदमी ने छेड़ दिया, कभी हालत हाजरा पर चला गया, कभी कोई मुकर्रर की तकरीर सुन ली थी गाड़ी में बैठे बैठे 2 घंटे, तो गश्त का दिन था आकर वो तकरीर दोहरा दी यहां पर, तो नकाली ना करें। बल्कि ये 6 सिफतों के जो फजाइल है उसको खूब मुंह भर के बोले और मजमे में आमादगी पैदा करें और उभर लाने वाली बात करें, जज्बात बनाने वाली, ठंडे करने वाली बात ना हो कि यार आजकल तो ऐसा हो गया है
लड़कियां आवारा हो गई हैं और नौजवान बेशरम बन गए हैं और मोहल्ले में ये हो रहा है वहां पर। ये अमराज़ उम्मत बयान न करे, मोहल्ले फरमाते अमराज़ उम्मत बयान न करे बल्कि फजाइल बयान करें अमाल के, ताकि रगबत में पैदा हो, तबीयतों में उभार आवे और अखीर में जो है राह खुदा में निकलने के फजाइल बतावे, ताकि लोग नकद अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए तैयार हो जाए। लेकिन नकद जाएंगे कब, जो हमारी नीयत तो होगी नकद जमात बनाने की, हर गश्त से जमात बनाओ। हज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि हर गश्त से नकद जमात बनाओ, उस गश्त में जान पड़ जाएगी, कम से कम 3 दिन की जमात बनाओ, फिर आगे अल्लाह तौफीक दे। इस तरह से हमारा गश्त का निजाम मुख्तसर का कहा भाई, पहले घंटा डेढ़ घंटा हो जाता था बाज़े मर्तबा लोग, तो ये कहा कि भाई लंबी बात ना करें मुख्तसर, तो अब ये हो गया 15 मिनट। जमात भी आती है तो मामूल से कुछ साथी मस्जिद में होते हैं उनको कान में जाकर के नमाज के बाद फौरन शुरू करते, 15 मिनट बात होती है हमारे यहाँ पर, 15 मिनट से आगे नहीं जा सकते, तो बहुत मुख्तसर हो जाता है, फिर ना बात पूरी होती है ना तश्हीर होती है, रूटीन हो जाता है। इत्मीनान से बात कर रहे हो, ये है कि बहुत ज्यादा लंबी ना कर, कम से कम 20 मिनट तो बात हो, 20 मिनट थोड़ी तश्हीर होगी, आधे घंटे में पूरा हो जाए, हफ्ते में एक दिन है, खुद हम जम जाएंगे तो इंशाल्लाह सब जम जाएंगे भाई नए साथी, ऐसा नए अगर हम जम गए तो नए तो तैयारी होते बैठने के लिए, और मसला किसको है सारा, हमें मसला हमारा कि अच्छा वही साथी फिर ये बात पूरी करके मस्जिद में दूसरा आधा घंटा बैठेंगे, कोई हर्ज नहीं होगी, और मस्जिद के बाहर जाके बौकड़े पर आधा घंटा और बैठेंगे, और फिर घर जाके घंटा और जागेंगे। लेकिन चूंकि उभार पैदा करने वाली बातें कम होती है, इसलिए जज्बात नहीं बनते, इसलिए तरबीबी बात हो, मुजाकरे हो और फजाइल बोले जावे, हाँ इसकी कोशिश करें कि बात हमारी सही रुकी ना तो मुतकल्लिम से मुजाकरा करें। इसका एहतमाम करने की जरूरत है, जिसके दिन में गश की बात आई है साथी उससे मिलकर बैठकर बात करें, बयान शुरू होगा वहां पहुंचने, बयान किसी के दिल में आया है तो उनसे, बल्कि वो खुद ही मुजाकरा करें जाकर अपने जिम्मेदारों कि भाई मेरे जिम्मे ईशा के बाद बात है, क्या बात करनी कश्मीर में, मेरे जिम्मे बात है मुझे क्या बात करनी, सूरत में मेरे जिम्मे बात कर रही क्या बात करनी, तो फिर सही मुजाकरों से सही बात रुख पर आ जाएगी, और जब सही बातें होगी तो तबीयतें चलेगी, करेंगे इंशाल्लाह। दूसरे गश का जो मौजू है कि नई नई जगहों पर जहां नमाज नहीं है, इबादत नहीं है, कुछ भी नहीं है, वहां काम शुरू है, सबसे पहले नमाज बाद जमात, चाहे वहां मस्जिद नहीं है, 2-5-10 मकान है मुसलमानों के, वहां अजान नमाज बाद जमात शुरू हो जाए, फिर किसी एक वक्त में तालीम और उसके साथ ही वहां पर आगे मशवरा शुरू हो, गश शुरू हो, तो इसके लिए जिस मस्जिद के जिम्मे है दूसरा गश, वो अपने 2 आदमी तय करें कि जो रोजाना 2.5 घंटे वहां लगा, हफ्ते में एक दिन जाएंगे गश के लिए, लेकिन रोजाना 2.5 घंटे गए, 2 साथी वहां जाए, इस मस्जिद 25 आदमी यहाँ है, 25 में से 2 आदमी वहां चले जाएंगे, यहाँ कुछ कमी आए बोलो ना भाई, और वहां काम की शुरुआत हो जाएगी, तो वहां रोजाना वो जा रहे 2.5 घंटे में माहौल बना रहे नमाज का, इबादत का, तालीम का, मशवरे का, मुलाकातों का, और फिर वो 27 दिन वहां उन्होंने मेहनत की 2 आदमियों ने, और वहां से 6 आदमी 8 आदमियों को तैयार किया 3 दिन के लिए, उनको अपने साथ लेकर 3 दिन चले गए, 3 दिन से वापस आए वो 8 आदमी, तो वही मस्जिद और जमात बन गए, 1 महीने में नहीं बनी जमात तो दूसरे महीने में बन जाएगी, तो 2 महीने होते होते उस नई जगह पर जहां कुछ भी नहीं था मस्जिद और जमात कायम हो जाएगी। लेकिन ये कब होगा, जब रोजाना 2.5 घंटे वहां लगेंगे तब, और अगर वो नहीं हुआ सिर्फ गश्त करते रहेंगे तो 10 साल भी करते रहेंगे, वहां पर कुछ काम वजूद में आएगा, आप जाओगे तो गश्त होगा और आप आ जाओगे तो बंद हो जाएगा, इसलिए तरीका यह है कि 2 आदमी वहां पाबंदी से 2.5 घंटे लगा, अगर 2 आदमियों का बोझ पड़ता है तो उनको 15 दिन या 1 महीने के लिए तय कर दिया, भाई काम करो 1 महीना आप लोग जाओ वहां से 3 दिन की जमा तक निकाल दो, फिर उसके बाद बदल दो, फिर दूसरे 2 साथी देख लें, तो इस तरह जमकर वहां दूसरे गश्त के लिए मेहनत करें, तो इंशाल्लाह हर मस्जिद कम से कम साल में 2-3 जगह तो लेकर ही आएगी कि 3 जगह हमने नया काम शुरू कर दिया, नियत करते हैं इंशाल्लाह। अच्छा कोई मस्जिद ऐसी इसमें जिन्होंने इस साल मेहनत करके 1 जगह 2 जगह 3 जगह काम की शक्ल बनाई हो, कोई मस्जिद है ऐसी?
दूसरे कश के जरिए से कौन सी मस्जिद है? आप हजरात लाए 3 दिन में साथी उनके, माशाल्लाह अल्लाह कबूल। और कोई जगह भाई? एक जगह दो जगह इस साल में किया, ये बहुत बड़ा काम। और ये दो एनर्जी है हमारी, एक दूसरे गश्त की और एक 3 दिन। दूसरा गश्त अगर आपकी 150 मस्जिदें भी दूसरा गश्त करती हैं, 150 तो 150 जगह नहीं है जहां हो रहा है। तो हर 3 महीने में भी अगर एक जगह खड़ी होती है 3 महीने में, तो 150 मस्जिदें 3 महीने में एक जगह करेंगे तो साल भर में कितनी जगह हो जाएगी? बोलो ना भाई, 450। 3 महीने में एक जगह तो साल भर में एक मस्जिद कितनी जगह करेगी? 4 जगह करेगी। तो 150 मस्जिदें कर रही है तो कितनी होगी? 1200 होगी, 600 एक जगह करेगी ना 3 महीने में एक जगह, तो कितनी जगह हुई 3 महीने में? 150। दूसरे 3 महीने 600 होगी, तो 600 जगह साल भर में कर। तो कोई गैर मानुस बचेगा आपके सूरत में? अरे बोलो ना भाई, अरे कोई बचेगा? 600 जगह होगी पूरे इलाके में? 600 जगह भी नहीं होगी, पूरा एक साल में कवर हो जाएगा। और दूसरे गश्त हो जाएगा फिर मस्जिद, उस पर आपकी सहरोजा जमाते वहां मेहनत कर रही है। ये दूसरी एनर्जी हमारी, ये दूसरी एनर्जी। ये दो चीजें अगर हमारी सही हो जावे, दो चीजें, तो इंशाल्लाह हमारे मानूस मोहल्लों के साथ साथ जितना गैर मानूस और बंजर इलाका है वो साल भर में कवर हो जाएगा। तो नियत करते हैं, इंशाल्लाह करेंगे इस तरह। कौन कौन नियत करते हैं? अच्छा, इसको महाना मशवरों में बराबर घुमाते रहे, मस्जिद से पूछते रहे कि आपकी मस्जिद गश के अलावा इस महीने में कितनी मरतबा कही? वो कह रहा है कि 2 मरतबा। भाई काफी नहीं, महीने में 2 मरतबा, रोजाना जाना है वहां। जो आदमी तय करते हैं इसको बार बार लें, ये 2 आदमी तय करें जो रोजाना 2.5 घंटे वहां लगा, 2 आदमी तय करें जो 2.5 घंटे वहां लगा, तो इस तरह ये काबू में आ जाएगा। करोगे इंशाल्लाह? कौन कौन करेंगे? सभी करेंगे, भूल तो नहीं जाएंगे? अरे भाई भूल तो नहीं जाएंगे कि दूसरे गश्त के साथ क्या करना है? 2 आदमी तय कर दे जो 2.5 घंटे वहां लगे, चाहे 2 किलोमीटर 4 किलोमीटर। उनको एक भाई 2 महीने के लिए आए, महीने के लिए आपको वहीं जुड़कर काम करना और वहां के काम को उठाना, फिर गश्त के दिन पूरी मस्जिद की जमात जाएगा। इसी तरह जो गैर मानुस मोहल्ले अपने अपने जिम्मे कर लिए होंगे, तकसीम हुई है ना उसकी, कितने मोहल्ले तकसीम हुए? 98 ऐसी जगह तकसीम हुई है। आप में इस्तेदाद कितनी है? 600 जगह की इस्तेदाद है। कितनी इस्तेदाद है भाई, बोलो ना भाई। और तकसीम कितना हुआ है, कितने फीसद हुआ है? 15-17% 70% तकसीम था उसे। लेकिन इंशाल्लाह सही रुख का करोगे, फिर 2 महीने के बाद आप दूसरे 100 ले लेना, फिर 3 महीने के बाद दूसरा 100 ले लेना, फिर 30 महीने, तो साल होते होते इंशाल्लाह पूरा आपका एरिया कवर हो जाएगा। करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, हल्का नंबर 1 से एक आदमी आ जाए। हाँ रोज करवा था, रोज करवा था। कितने घर है तुम्हारी मस्जिद के अतराफ? हाँ, तो एक दिन में कितने घरों का होता है? रोजाना करवा, तकसीम कर लो भाई। आज यहाँ करें, कल यहाँ करें, परसों यहाँ करें, परसों यहाँ करें। जी भाई, हल्का नंबर 1 से काट में आ जाओ। नहीं हल्का एक नंबर जल्दी से रास्ता दे दो। आ जाओ भाई, आ जाओ। आप क्या 3 दिन का क्या निजाम? कितनी जमातें बनती हैं, कितनी रवानगी होती है, कितनी वापसी हो रही है? बड़ी मस्जिद मस्त जराने चला हूँ मैं 3 दिन की। 4 जमाते और आपके यहाँ जिम्मेदार कितने जमाते?
तो कभी 12 जोड़ियां बनाई आपने? छह तक बनी, लेकिन 12 बनाओ हिम्मत करते। 12 जोड़ियां बनेगी नहीं तो पहले महीने में 6 जाएगी जमाते, फिर होते होते 7 हुई 8 हुई, लेकिन 12 जोड़ियों को फिर काबू में लाने की कोशिश करें। एक दिन आएगा 12 जमाते निकल जाएगी। अगर 12 जोड़ियां नहीं बनी तो 3 से 4 होगी, फिर 4 से 3 होगी, फिर 3 से 5 होगी, फिर 5 से 3 हो जाएगी। यही होता रहेगा। गर्मियों में बढ़ेगी कम हो जाएगी, सर्दियों में बढ़ जाएगी, इस्तीमा आएगा तो कम हो जाएगी, इस्तीमा चला जाएगा तो बढ़ जाएगी। और अगर 12 पर हमने फिक्र की तो ये 12 से आगे इंशाल्लाह और आगे बढ़े। कल भी बात आई थी ना वो मेरे में, तो भाई जितने हमारे पास जिम्मेदार हैं उनके साथ 2-3 मुआमिल लगा और उनको चला चला, 2 जिम्मेदार एक साथ न चला तो हमारी जमातें बढ़ जाएगी। अच्छा, रवान की वापसी होती है कितनी देर होती है? 20-25 मिनट होती है। और वापसी की? वापसी 15 मिनट होती है। शहर का मजमा है, समझदार हैं, जल्दी समझ जाते होंगे शहर के लोग, तो इशारों में समझ जाते हैं। अच्छा, एक मुद्दत से ये आवाज़ लग रही है कि रवान की 1-1.5 घंटा इत्मीनान से हो, तो कोई मस्जिद ऐसी है जहाँ 1-1.5 घंटा रवान की होती है भाई? माशाल्लाह भाई, वाह भाई वाह, अल्लाह कबूल करो। और वाह, 15 मिनट में हो जाती है। और भाई कोई जगह है जहाँ वापसी भी मजबूत हो रही है? कौन है भाई, खड़े होकर बताओ। हल्का नंबर 3। कितनी देर होती है वापसी और रवानगी? अच्छा, क्या वजह इसकी? आज के बाद बात करने वाले आदमी नहीं है, इस वजह से कम हो गई। तो क्या वजह से कम होने हैं भाई? देर से आते हैं, जमा देर से जमा होती है। कितने बजे जमा होती है? 9 बजे। तो फिर एक कमी तो हुई भाई, 9 बजे देर से आई, तो हम दूसरी कमी जान बोझ कर क्यों करते हैं? एक तो साथियों की तरफ से कमी हुई, देर से आए, 9 बजे आए, आना था उनको फजर बाद फौरन, वो देर से आए, तो वो तो उन्होंने भूल की, भूल हो गई वो, तो दूसरी भूल हम जान कर क्यों करें? तो फिर तो बात तो पूरी करें, दया करो इंशाल्लाह पूरी करेंगे, हैं? करेंगे। अच्छा, आपके यहाँ तरतीब जो जमात बनाने की है उसमें तश्कील करते होंगे, वसूली करते होंगे साथियों की, नाम आते होंगे, फिर वसूली का क्या निज़ाम रहता है उनको वसूल करने का? रोजाना मुलाकात कर आते, उसमें कारगुजारी के अंदर आ जाती है, तीन महीने कितने काफी तैयार हुए, तो जिम्मेदार को लिस्ट बना कर दे देते हैं, ये लोग जमा के लिए जाने वाले हैं, इनके साथ कौन साथ रहेगा, उनके साथ दो जमा के बाद दो ये होते और दो दूसरे होते, और जिम्मेदार को भी मेहनत करते और फजर की नमाज के बाद फिर वापस उनको फिकर करते, तो इनको वसूल करना है, कौन इनको साथ देगा, और फिर 9 बजे वापस वसूल करने की फिर फिक्र कर रहे थे। सुबह बजरवाज एक मर्दा निकलते तो 9 बजे तक आते, वही असल बुनियाद है। बजरवाज तो खाली एक चक्कर लगाने की नियत होती है, फिर 9 बजे वसूल करेंगे, यही बताएं, इसलिए वो वसूली देर से होती है। ये वसूली वाले हमारे साथी तो फजर में ही पांचे चढ़ा लें, उसके घर गए के गुसल कर रहा है तो वहीं बैठ जाए, हम यहाँ बैठते हैं तो फारिग हो जाए इंशाल्लाह, हम शामिल हो जाएंगे, होता है ना, जाते हैं वसूली, वो कह रहे गुसल, ठीक कोई बात नहीं, हम यहाँ बैठते हैं इंशाल्लाह, हम साथ में जाएंगे। और अगर आप चले गए तो गुसल करके बेचारा, हो सकता है कि वो इंतजार में हो, कभी तो सोचा इस समय 2 घंटे में आराम कर लो, या गुसल करके उसको फोन आ गया दुकान से तो चला गया वो वहाँ, और अगर आप वहाँ बैठे हैं तो गुसल करके आपके साथ आ जाए, तो इसलिए पूरी मस्जिद की जमात दो दो एक एक दो दो नाम ले लें और उनको कहाँ में फजर बाद जाए वसूल करके लेकर आ जाए, उसमें आप मुद्दत दें, एक हफ्ता 2 हफ्ते 3 हफ्ते आप ऐसा करोगे तो और बन जाएगा आपका नया, पुराना और भी है, एक मरतबा याद दिलाने आते हैं, फिर 2 मरतबा कहने आते हैं, 3 मरतबा लेने आते हैं, वो सबको यही पता है। और अगर आपने ये तरतीब बना ली कोई 45 मरतबा में जाने का, तो फिर वो वसूली वाले भी जाएंगे लेकर आ गए तो वसूली भी आसान, सुबह गए आधा घंटा घंटा लगेगा लेकिन वो सब आ जाएंगे, और नहीं हुआ तो सुबह आधा 1.25 घंटा, फिर 9 बजे से 12 बजे तक, और उसके बाद जमात वसूल हो।
इसलिए उसकी तफ्तीश। अच्छा, आप लोग तीन दिन की छिल्ले की पूरी लाते होंगे, 15 आदमी 20 आदमियों के नाम है, और फिर वो उसमें से गए थे साथ। अब उनकी जिनकी वसूली जमा हुई 50 रुपये 100 रुपये 500 रुपये, उस वसूली का क्या मज रहता है आपके यहाँ? वो वसूली को मस्जिद के डब्बे में डालते हो या उनको वापस देते हो? वो वसूली मौलाना अलग रखते हैं, मस्जिद के अंदर एक साथी थे उनके पास, और उसके बाद से दूसरे रस्ते में से वापस उनको याद दिलाते कि तुम्हारी पिछले हफ्ते की वसूली है, जाना है आपको। वो बोलता नहीं, मेरे से चौथा हफ्ता नहीं, चौथे हफ्ते में वापस जाऊंगा, उसको वापस कर दे, तो उसी को वापस कर, उस आदमी को वापस लौटा दे। उसके बाद नियत करवाते जब आइंदा चौथे हफ्ते में जाना, यानी वसूली तो उनको वापस कर ही देते हैं, और फिर जब चौथे हफ्ते में जाकर नहीं ले लेते, सही है, अभी नहीं गया है तो फिर जिसके पैसे उसको वापस दे दिए, और फिर जाएगा मत जाके फिर ले लेंगे दोबारा। लेकिन भाई वसूली मजबूत करने की कोशिश करो, ठीक है इंशाल्लाह। और तीन दिक्कत दे सकती है, तीन दिन की जमातों की रवानगी मजबूत है, आम मतन आदमी दाखिल होता उसी रास्ते से, और अगर पूरा काम सामने नहीं आया है तो आदमी कच्चा तैयार होगा। कैसा तैयार होगा? कच्चा तैयार होगा। तो इसलिए रवानगी में पूरी तफसील से बात कर रहे हैं, इज्तिमाई आमाल, इनफिरादी आमाल, और पांचों गज करने के काम, न करने के काम, मस्जिद के आदाब, अमीर की दाद, साथियों के साथ कैसे रहना है, ये सारी बात आप करोगे ना तो ये 1.5 घंटा भी कम पड़े। और इन बातों की तकरीर नहीं करनी बल्कि इन बातों को समझाना है, बकौल हजरत हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह के, कि जाने वालों को भरना है। क्या करना है बोलो ना भाई? भरना है, यानी अच्छी तरह समझाना है बात, ताकि वो काम अच्छी तरह करे, और हर जमात को मुकल्लफ करके भेजे कि वो नकद जमात लेकर आए वहाँ। क्या करें? नकद जमात बना। अच्छा, आपकी तीन दिन की जमातें कहाँ जाती है? यानी अपने ही हल्के में जाती है, दूर दूर जाती है? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, बस यही होना चाहिए कि अपने हल्कों में ना हो, वरना वहीं के वही होंगे, कोई ज्यादा इतना यकसुई नहीं रहता। ये बहुत अच्छी तरतीब है, जिले के मुख्तलिफ इलाकों, और उसमें भी जो है इलाकों वाइज उसके कुछ महीनों में उसको खंगालते रहे, कौन से इलाके कमजोर हैं, कौन से मजबूत हैं, कहाँ काम आगे बढ़ा, कहाँ काम नीचे, फिर मजबूत जमातों को कमजोर इलाकों, जो कमजोर जमात है उनको मजबूत इलाकों, ताकि वो जमात की तरबियत हो, उस हिसाब से तकसीम करें। और हर जमात ये ना कहे कि हमारी जमात कमजोर है, वो जिम्मेदारी कहता है, नयों को तो पता नहीं होता कि हम कहाँ जाना है, और जहाँ जाना है वहाँ क्या है उनको तो पता नहीं, हमारी जमात कमजोर। दो आदमी अगर उसमें मजबूत है तो जमात मजबूत है, दो आदमी मजबूत है अंदर तो वो जमात मजबूत है, एक आदमी अंदर संभाल लेगा साथियों को तालीम वगैरह होगी कुछ, और एक आदमी बाहर के लोगों को संभाल लेगा, और इज्तिमाई के औकात है तालीम के, उसमें दोनों मिलकर अंदर संभालेंगे, और मुलाकातों का वक्त है तो उसमें दोनों अपने साथियों को लेकर बाहर जाएंगे, और वहां से नकद जमाते बना। हाँ, कुव्वते इस्तिनफार बढ़ाना है, मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुव्वते इस्तिनफार, निकलना और निकालना, खुद निकले निकाले, हर जमात तीन दिन के बाद चलाएगी तो वहां से नकद जमाते बनेगी, और नई नई जगहों पर जमाते निकलकर वहां माहौल बनेगा, नई जगहों पर, नई नई जगहों पर मस्जिदों और जमात कायम होगी, नमाजों का माहौल बनेगा, और लंबे खुरूज की फिजा बनेगी नई नई जगहों पर। ये चीज भी कुर्बानी चाहती है, हर अपना हफ्ता मुतायन करके हफ्ते पर निकलना थोड़ी कुर्बानी है, लेकिन जो आदमी अल्लाह से मामला करता है अल्लाह उसको सच्चा कर दिखाता है, और अल्लाह पाक आसानी कर देता है। हाँ, कारोबार से टकराव होता है इसका, दुकान वाले हैं, दुकान वाले तो उनका टकराव होता है हफ्ते के साथ, रोजा के हफ्ते के साथ, ढाई घंटे के वक्त के साथ, गश्तों के औकात के साथ, लेकिन जब आदमी जम जाता है तो अल्लाह मदद करता है, काम तो अल्लाह की मदद से ही होता है, हम नहीं कर सकते हैं। अगर आप भी हिसाब करो ना अपना जो कर रहे हो, अगर हिसाब किया तो कहे नहीं कर सकते कि हर महीने तीन दिन और रोजाना ढाई घंटा और दो गश्त और हर साल का वक्त सारा, तो बहुत सारा हो जाता है, लेकिन जब नियत करके बंदा चलता रहता तो अल्लाह पाक चलाता रहता है, और जो गिनते रहते हैं या चालाकी करते हैं वो फिर गिर जाते हैं, ज्यादा गिनते ना। हुजूर ऐसा में कहा था ना अजवाज मुतहरात में से किसी से, गिन गिन कर रखोगे तो अल्लाह भी गिनते। और हजरत बिलाल से क्या कहा, अनफिक या बिलाल, खर्च करते रहो बिलाल, और अर्श वाले से
कमी का खौफ न करना। क्या करोगे जो चीज भी आदमी अल्लाह के नाम पर लगाता रहेगा अल्लाह उसको बरकत देगा। और दूसरी बात चालाकी न कर, क्या न कर, जैसे मैंने कहा जमात अच्छी है क्योंकि हमारी जमात कमजोर है, हमारा रुख बदल तो बहुत से मतलब यासीन का फोन आता है चिल्ले की चार मिनट कसल में हमारे थोड़ा सा वो साथी तो वो साथी उनको फोन करता है वो भी क्या करें तो फिर हमारा थोड़ा सा देखो चालाकी करेंगे तो काम के रास्ते में पीछे रह जाएंगे। क्या हो जाएंगे बोलो ने भाई। और जो आदमी चलता रहेगा अल्लाह उसको आगे बढ़ा देगा। वो कलीम आजीज साहब थे ना बिहार के अमीर थे, वो उन्होंने कुछ अशार कहे ना तबलीग पर, उसने यही कहा उन्होंने बिछा दिए हैं पर जिनके रस्तों में फरिश्तों ने कुछ ऐसे भी काफले अपने घरों से निकले हैं, बिछा दिए हैं पर जिनके रस्तों में फरिश्तों ने कुछ ऐसे भी काफले अपने घरों से निकले हैं, ये बात ये अहले वफा हैं चलना संभल संभल के, ये बात ये अहले वफा हैं चलना संभल संभल के, होशियार गिर रहे हैं दीवाने चल रहे। ये ज्यादा होशियारी बल्कि दीवाने बन के चले, कैसे करें बोलो ना भाई। हाँ दीवाने बन के चले, दीवाना तो बनना मुश्किल है, सूरत तो बना दीवाने की, सूरत तो बना ले तो फिर अल्लाह बना देगा एक दिन दीवाना भी। दीवाने बनकर जो करेगा वो काम कर जाएगा। हाँ यहाँ बचाने की कोशिश न करे, लगाने की फिक्र करे, यहाँ होशियार वो है जो लगाने की फिक्र में, बचाने की कोशिश न करे यहाँ बल्कि लगाने की कोशिश करे। हाँ खूब लगावे, जितना लगाएंगे उतनी बरकत होगी, जान भी माल भी जज्बात भी औकात भी सलाहियतें भी। सहाबा ने लगाया, सहाबा ने क्या किया लगाया, हुजूर अलैहिस्सलाम ने लगाने की तरकीब दी और उन्होंने खूब लगाया जम कर लगाया और नहीं पूछा कहाँ जाना है। बाज़े मर्तबा तो रुख ऐसा होता था कि हुजूर अलैहिस्सलाम पर्चा लिख देते थे और बंद करके दे देते थे, कोई ये पर्चा लिखवा कर दिया है उनको और कहते थे कि भाई जैसे भी पर्चा जो है ना तो कामरेज पर जाके खोलना, कहाँ जाके खोलना, कहीं जाना है तुमको वहाँ जाके खोलना। और कभी कहते पर्चा बम्बई जाके खोलना, कहाँ जाके खोलना है, जमात यहाँ से तो चली जाए बम्बई, अब वहाँ से दरिया का सफ़र करना है कि रोड का सफ़र का, वो वहाँ जाके पता चले उनको बैठे बजा वहाँ से। तो साहबा ने चूँ चिरा नहीं की, वहाँ सर्दी ज़्यादा होगी कि गर्मी ज़्यादा होगी, हमारे पास खाना नहीं है। हालांकि सर्दियों में चले गर्मियों में चले बगैर जूतों के चले बगैर खाने के चले, ये कहते साहबा में भी किस्से हैं और हयात साहबा तो भरी हुई है। कहते सारा हजरत शेख ने फिर लिखा है कि नमूने के तौर पर चंद किस्से लिखता हूँ, ऐसा लिखता है हजरत शेख ने। तो वही जज्बात बनाने वाली चीज है, इसलिए कुर्बानी से चलते रहे पीछे ना रहे, वरना पीछे रह जाएंगे, कहाँ रह जाएंगे और पछताएंगे, पीछे रह जाएंगे और पछताएंगे। और अगर आगे बढ़ते रहे तो आगे बढ़ते अल्लाह आगे बढ़ा देता है, अस्साबिकून अस्साबिकून, आगे बढ़ने वालों को अल्लाह आगे बढ़ा देता। तो इसलिए न मकामी काम में पीछे रहे न बाहर की मेहनत, तकाजों को ओढ़े अपने जिम्मे और मुश्किल कामों को अपने जिम्मे लें। कैसे कामों, ये अंसार की सिफत, मुश्किल काम अपने जिम्मे लेते, मुश्किल से मुश्किल तकाजे लेते थे और अगर कोई दूसरा पूरा करता तो फौरन हुजूर के पास, या रसूल अल्लाह हमको भी मौका दे, हमको भी मौका दे। इसलिए पीछे न रहे, ये पीछे रहने का काम नहीं, आगे बढ़ने का काम है, जो आगे बढ़ जाएगा अल्लाह उससे काम लेगा। अल्लाह का काम है, काम तो कयामत तक चलता रहेगा, लेकिन जो इन तकाजों को ओढ़ेगा अल्लाह उसको जरिया बनाकर उससे काम ले लेगा। इसलिए आप हजरात से गुजारिश है तय करें कि मकामी काम को भी पाबंदी से करेंगे कुर्बानी से करेंगे, करोगे इंशाल्लाह। और बाहर की जो नकल व हरकत है सालाना उरूज जो हमारा है उसमें भी आगे जाएंगे। तो भाई 10 साल से चिल्ला लग रहा है, अब तो दाइया पैदा हो, भाई तो सालाना 4 महीने कर दे खुद ही। अगर हम फजाइल पे इस्तेहजार के साथ चलेंगे तो खुद ही दाइया पैदा होगा कि मुझे अब आगे बढ़ना है। और देखा देखी में चल रहे हैं या जिम्मेदारों की तश्कील पर चल रहे हैं कि भाई हमारे जिम्मेदार आते हैं वो तश्कील करेंगे तब बैरून जाएंगे, जिम्मेदार आएंगे वो कहेंगे भाई तुम 4 महीने तो हम करेंगे, या देखा देखी में चल रहे हैं कि फला साहब जाए तो मैं उनके साथ जाऊंगा, तो ये आदमी आगे नहीं जाएगा, वो पीछे रह जाएगा।
और फजाइल के इस्तेहजार पर अल्लाह के वादों को सामने रखकर जो आदमी चलेगा अल्लाह पाक उसको आगे बढ़ा देगा। उसके फजाइल के इस्तेहजार के साथ अल्लाह के वादों को सामने रखते हुए अपनी कुर्बानी को बढ़ाना है, बढ़ाओगे इंशाल्लाह, और अपने माहौल में अपने मुल्क में काम करते करते इंशाल्लाह पूरे आलम में जाना है। जाएंगे इंशाल्लाह पूरे आलम, कौन कौन जाएगा, अल्लाह हम सब के लिए आसान फरमा दे। अब इस मजमे में जिनके तीन मरतबा, दो मरतबा, चार महीने लगे हैं, चिल्ले लगते हैं, पाबंदी से रोजे लगाते हैं, वो खड़े हो जाओ कि इंशाल्लाह ये 2023 से शुरू कर